فاتحة. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی الرسول السخلین، محبوب رب المشرقین المغربین، جد الحسن والحسین، ابو القاسم محمد والا اہل بیتہ طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الدین عند اللہ الاسلام، صلوات پڑھے محمد، اللہم صلی علی محمد. عزاداران امام جعفریہ اٹلانٹا کی یہ دوسری مجلس ہے ہسٹری آف اسلام پر. اسلام کی جو تاریخ ہے، اسلام کی جو ہسٹری ہے، اس پہ یہ سیکنڈ مجلس ہے، اور یہ مجلس انشاءاللہ فرائیڈے تک جاری رہے گی. ہسٹری پہ گفتگو ہے. ہسٹری آف اسلام میں نبی آدم سے جو ہسٹری ہے ہماری، آدم آئے کیسا، اس کے ایک ایک نبی کا ذکر، آج جناب آدم اور جناب ادریس نبی کا ذکر ہوگا، سیکوینس میں آ رہا ہوں میں. کل جناب نوح نبی کا ہوگا، ویری انٹرسٹنگ، نوح نبی کا، کہ نو کی لائف پہلا وہ اولی العزم پیغمبر ہے. نو کے بعد جناب ابراہیم کا ذکر ہوگا، ویری انٹرسٹنگ، ابراہیم کا، نمرود کے واقعات ہیں، دو دن ایٹ لیسٹ لگیں گے. میں ایک بات فرسٹ آج سیکنڈ ڈے بول دوں کہ یہ ٹاپک بہت بڑی ٹاپک ہے، واسٹ ایک دم. سات دن میں پورے نبیوں کا ذکر میں نہیں کر سکتا، میں صرف سلیکٹڈ نبیز کا کر رہا ہوں، جیسے جناب خضر کا کروں گا، نبی یوسف کا کروں گا، نبی داؤد کا کروں گا، نبی موسیٰ کا کروں گا، ابراہیم کا ہوگا. نبی موسیٰ، جناب ابراہیم کے بہت انٹرسٹنگ واقعات، وہ ایک نبی کے پورا ایک عشرہ ہو سکتا ہے، اتنے واقعات ہیں، انسیڈنٹس ہیں. اور میں اب آج جناب آدم کی بات کل جہاں میں نے روکی تھی وہاں سے شروع کر کے ادریس تک شاید جاؤں، آئی ڈونٹ نو کہاں تک جا سکوں گا. اور ایک چیز میں بتاؤں کہ 1,24,000 نبی ہے، اس کو ہم کو بلیو کرنا ہے، 1,24,000. آسمان سے جو کتابیں آئیں نا، بکس آئی، ہولی بکس، وہ چار ہیں. قرآن مجید ہمارے رسول پہ آئی، تورات نبی موسیٰ پہ آئی، زبور نبی داؤد پہ آئی، اور انجیل بائبل عیسیٰ نبی پہ، چار کتابیں. 1,24,000 نبی ہیں، اس میں 313 رسول ہیں، اور چار اولی العزم ہیں. اولی العزم پیغمبر چار ہیں، نو، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ. ہمارا رسول سردار ہے. چار نبی اولی العزم ہیں، 313 رسول ہیں، اور 1,24,000 پورے انبیاء ہیں. اب میں ایک سوال پیدا ہو سکتا کہ چار کیوں اولی العزم بنے، 313 صرف رسول کیوں بنے، ہمارے رسول کو چھوڑ دے، وہ تو سردار ہے، صرف چار اولی العزم پیغمبر کیوں ہیں، نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، اور 313 صرف رسول کیوں ہیں، پورے کیوں نہیں بن گئے؟ ایسے پورے اولی العزم بننا تھا، پورے رسول بننا تھا، نبی اور رسول اور اولی العزم. تو اس کے لیے ایک بڑی اچھی بات ہے، ہمارے رسول کا چھوڑ دیں آپ،
ہمارا رسول سب سے بڑا سردار, اس کے صدقے میں سب پیدا ہوئے. جب اللہ نے, غور سے سنیں, جب اللہ نے ہمارے رسول کے علاوہ تمام یہ جو نبی گزرے 124,000 1,23,999 نبیوں کی روح کو پیدا کیا, ارواح کو پیدا کیا, پیدا کرنے کے بعد اس نے اپنی وحدانیت, رسول کی رسالت اور مولا علی کی ولایت پیش کیا. جس نے سب سے پہلے وحدانیت اور رسالت کو تو سب نے ایکسپٹ کیا, جو ولایت علی میں ایک لمحہ فریکشن آف سیکنڈ کے لیے جو رکا وہ رسول بن گیا, نبی بنا. جس نے فوراً ایکسپٹ کیا 1,23,999 کے سامنے ولایت علی پیش کیا گیا, جو فریکشن آف سیکنڈ کے لیے بھی رکا وہ رک گیا. جس نے فوراً ایکسپٹ کیا وہ چار اولی الازم پیغمبر تھے. فوراً وداؤٹ ہیزیٹیشن, جیسے ہی کہا ولایت, مثال دے رہا ہوں, میں مثال دے رہا ہوں, ولایت علی کو پیش کیا, وداؤٹ ہیزیٹیشن جس نے ایکسپٹ کر لیا مولا علی کو وہ اولی الازم بنا. جو ایک سیکنڈ, فریکشن آف سیکنڈ کے بعد ایکسپٹ کیا وہ 313 رسول بنے. ایکسپٹ تو سب کو کرنا پڑا, ایکسپٹ تو سب کو کرنا پڑا. اگر ایکسپٹ نہیں کرتے مولا علی کی ولایت کو تو کچھ ملتا ہی نہیں تھا, سمجھ رہے آپ؟ ولایت علی کو تو ایکسپٹ سب نے کیا, لیکن جو ایک سیکنڈ کے لیے بھی رکا نا, اس کا جو ڈیزگنیشن تھا وہ ختم ہو گیا. تو اب سمجھ میں آیا کہ علی کو ماننے سے ڈیزگنیشنز ملتے ہیں. جس نے نہیں ایکسپٹ کیا, رکا ایک لمحے کے لیے بھی رکا, تو اس کا پورا جو اسٹیٹس تھا وہ اسٹیٹس ہی ختم ہو گیا. یہ ہمارا سسٹم ہے 1,24,000 کا. اس کے بعد نبی آدم کا کل واقعہ یہاں تک پہنچا تھا کہ دو بھائی حابیل اور قابیل, کچھ نئے لوگ, نئے چہرے دکھ رہے, اس لیے میں 2-3 منٹ, صرف 2-3 منٹس کل سے اپنے ٹاپک کو ریلیٹ کرنے کے لیے, دنیا کیسے پیدا ہوئی آپ کو میں نے بتایا, نبی آدم کیسا ہے, اس کے بعد نبی آدم آسمان پہ تھے, وہاں سے زمین پر آئے, زمین پہ آنے کے بعد 200 ایئرس تک گریا کیا, گریا آدم مشہور ہے, روئے, رونے کے بعد اللہ نے ان کو پھر ہر چیز واپس کی, اس کے بعد جناب حوا سے ملاقات ہوئی, پھر ان کی لائف, میرڈ لائف شروع ہوئی, میرڈ لائف کے بعد ان کے پاس بچے پیدا ہوئے, حابیل, پہلے قابیل پیدا ہوا پھر حابیل پیدا ہوا, دو بیٹے پیدا ہوئے, اور دونوں بیٹوں کی شادی جو ہوئی وہ جنت سے ایک حور انسانی لباس میں آئی جو حابیل کو ملی, جنہ جو آئی, اب جنوں سے گھبرائے نہیں سمجھ رہے ہیں, آج مجھے پریشر بھی ہے میرے اوپر کہ جنوں کے بارے میں بھی بولوں, آئی ڈونٹ نو. ماشاء اللہ ایک بات تو میرے سمجھ میں آ رہی ہے کہ جعفریہ کا کراؤڈ ویری اسٹرانگ, ہاں, ڈرتے وڑتے نہیں ہیں جنوں سے, ہاں, آئی ڈونٹ نو. جنوں کی اگر میں ایک, اگر مجھے ٹائم ملا تو میں مولا علی کی ایک جنگ کے بارے میں, میرے اوپر پریشر ہے کہ میں مولا علی کی وہ جنگ پڑھوں جو اجنوں کے ساتھ ہوئی تھی, لیکن اس کے بعد رات کی ذمہ داری میری نہیں, سمجھ رہے آپ؟ تو اینی ہاں, تو وہ جو ہے ایک جنہ انسانی شکل میں آئی, قابیل سے اس کی شادی ہوئی, وہ شادی ہوئی, شادی ہونے کے بعد حسد شروع ہوا, قابیل کو اپنا سکسیسر بنایا آدم نے اور قابیل کو کچھ نہیں بنایا, تو وہ ایک حسد شروع ہوا, شیطان جو ہے قابیل کے پاس گیا, گیا قابیل کے پاس بھی, لیکن قابیل نے اس کو بھیج دیا. اس وقت پوری اس دنیا میں زمین کے اوپر 4 آدمی تھے, نبی آدم, ہماری ماں حوا, قابیل اور قابیل, بس, پھر ان کے 2 وائف, 6 آدمی تھے پوری زمین کے اوپر اور کچھ نہیں تھا. شیطان ساتھ ساتھ تھا زمین کے اوپر, وہ چانس دیکھ رہا تھا کہ جہاں چانس ملے میں گمراہ کروں. تو ایک بات یاد رکھیں کہ شیطان سے کبھی کوئی یہ سوچ کے زندگی نہیں گزارے کہ میں بڑا پائس ہوں. یہ میسج میں عورتوں کو بھی دے رہا, میری ماں بہنوں کو بھی, کہ کبھی بھی یہ مت سوچو کہ تم 17 رکعت نماز واجب پڑھتی ہو, اعمال کرتی ہو, نیک ہو, شیطان تمہارے پاس نہیں آئے گا. شیطان 100% آئے گا. شیطان کیا مشن ہے, ڈیوٹی نہیں, اس کا ایک مشن ہے کہ وہ اولاد آدم کو گمراہ کرے. جب نبی کے بیٹے کے پاس جا سکتا تو ہم کیا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ بات نبی کے بیٹے, معصوم نبی کے بیٹے کے پاس جب جا سکتا, اب جب حالات اور آگے بڑھیں گے تو آپ کو اور مزہ آئے گا.
कल से और इंटरेस्ट पैदा होगा, नूह के हालात में शैतान कैसा आता है वो, बहरहाल सब। तो ये सोच के कभी भी लाइफ एटलांटा में मत गुजारो कि यार मैं तो बड़ा पायस हूं, मैं बड़ा इबादत गुजार हूं, मुझे जरूरत नहीं है। आपको पता है जो ये सोचता है ना उसके पास तो शैतान पहले आ जाता। आगा खुमैनी के जमाने, शेख मुर्तुजा अंसारी का जमाना, मैं अपने टॉपिक पे हूं, शैतान की बात आई बल्कि मैं 2-3 मिनट आपके ले रहा हूं नबियों से वाकये से हटके। शेख मुर्तुजा अंसारी हमारे बहुत बड़े आलिम गुजरे, 100 साल पुरानी बात है। उनके जमाने में जो रियल शैतान है ना, जो हमारा क्लोज फ्रेंड है आजकल, नहीं है क्लोजेस्ट फ्रेंड आजकल कौन है हमारा, मिस्टर शैतान। आप उससे डिनाई करें नहीं करें, बट आई नो के हु इज अवर क्लोजेस्ट फ्रेंड, कैसा कैसा उस पर हमले करता है। तो वो जो क्लोज फ्रेंड शैतान है, वो नबी जनाब शेख मुर्तजा अंसारी के एक फ्रेंड जो खुद मौलवी थे, उनके ख्वाब में आया, रियल ख्वाब में आया। कैसे आया? गले में बड़े बड़े रस्सियां पड़े हुए, जाल, और शैतान ख्वाब में आया उनके, शैतान आया ख्वाब में। हम उसको रोज आईने में देखते हैं ना, क्या कह रहा हूं, शैतान को आईने में नहीं देखते, पता नहीं कहां कहां देखते हैं। तो शैतान जो है ख्वाब में आया उनके, गले में रस्सियां लेके। इन्होंने कहा यार व्हाट हैपन, शैतान तो इतना परेशान है। तो कहा हाँ मैं बहुत परेशान हूं। तो पूछा क्यों परेशान हो? तो कहा इसलिए परेशान हो तुम्हारे शेख ने परेशान कर दिया। कहा शेख मुर्तजा ने तुमको परेशान किया? शैतान कह रहा मुझे शेख मुर्तजा ने परेशान कर दिया। कहा कैसे परेशान किया? कहा मैं जब भी उन पर हमला करता हूं कोई, वो मेरे हमले को तोड़ के आगे बढ़ जाते। मैं पायस के लिए बोलो कि इंसान कभी भी ये ना सोचे कि मैं बहुत प्रोटेक्टेड हूं। नो, कोई प्रोटेक्टेड नहीं, हाई हो ही नहीं सकता, प्रोटेक्ट हो ही नहीं, पॉसिबल ही नहीं। कोई अगर ये सोच रहा तो सबसे बड़ी गलती कर रहा। कोई आदमी प्रोटेक्ट, इवन नबी के बेटे प्रोटेक्टेड नहीं थे, नूह नबी का बेटा प्रोटेक्टेड नहीं था, लूत नबी की वाइफ प्रोटेक्टेड नहीं थी, हमारे 7वें इमाम 6ठे इमाम का एक बेटा प्रोटेक्टेड नहीं था, मोहम्मद इब्ने इस्माइल, इमाम का बेटा, एक इमाम का भाई, एक इमाम का भतीजा, 6ठे इमाम का, 6th इमाम का रियल सन, ग्रैंडसन, इस्माइल का बेटा मोहम्मद इब्ने इस्माइल, वो प्रोटेक्टेड नहीं। तो ये जहन से निकाल दो कि कोई दौर में शिया, मैं शियों की बात कर रहा हूं, मौला के चाहने हो, इसलिए कि शैतान जो है स्टूपिड नहीं है, बेवकूफ नहीं है। शैतान किसी चर्चिस और सिनेगॉग के सामने जाके नहीं बैठता। शैतान आता है जाफरिया के दरवाजे पे, बाहर बैठा हुआ है। अब जाने से पहले हलो हाय करेगा, देखना आपको। समझ रहे हैं आप? जाते वक्त प्लीज बी केयरफुल, हाँ अगर कोई हाय कहे तो पलट के जरूर देख लो। समझ रहे हैं आप? तो शैतान बहुत स्मार्ट है, वेरी स्मार्ट। तो वो जो है, इन्होंने पूछा यार तुम क्यों इतना परेशान? तो कहा मैं जब भी शेख मुर्तजा पे हमला करता हूं, जब भी वॉर करता हूं, वो मुझे तोड़ के आगे बढ़ जाता। इनके बारे में ये है कि जब ये किताब लिखते थे तो किताब लिखते लिखते इनके जहन में शैतान डालता था कि तुम्हारी किताब इतनी फेमस होगी, तुम्हारा इतना बड़ा स्टेटस होगा, ये फॉरन पेन को बंद कर देते। बोलते ये क्या मैंने सोचा, मैं तो अल्लाह के लिए लिख रहा हूं। कितना क्लियर, मतलब अब क्लीन में वो है, देखा कॉन्शियस। नमाज पढ़ाने जा रहे, इनकी ये जब नमाज पढ़ाते थे 5-5, 10-10 हजार आदमी इनके पीछे नमाज पढ़ता था। ये घर से निकल रहे, शैतान इनके दिमाग में डालता, डाल के बोलता कि तुम 10 हजार आदमी को लीड करने वाले हो तुम्हारी नमाज। वो रुक जाते थे, रुक के सोचते थे ये क्या मैंने सोचा, मैं तो अल्लाह के लिए नमाज पढ़ू, मेरे जहन में ये कैसा आ गया, इतना पायस आदमी था। तो ये जो मौलाना ख्वाब में देख रहे थे ना, इन्होंने कहा यार ये तो ठीक है, वो तो शेख मुर्तजा है, मैं भी तो मौलवी हूं, मेरे बारे में क्या ख्याल है? तो कहा तुम, मैं बेवकूफ नहीं हूं, तुम खुद मेरे पीछे चल रहे हो। समझ रहे? यू हैव टू बी रियल केयरफुल। इसीलिए आपने एक बात गौर की, नमाज के लिए मुसल्ले पे आप जाते हैं तो आप क्या कहते हैं पहले ही, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मिंबर पे आ रहे, मिंबर रसूल पे आप आ रहे, मजलिस पढ़ने, इससे अच्छी जगह। लेकिन यहां आने के बाद भी आप कहते हैं कि अल्लाह तू मुझे शैतान रजीम के शर से बचा ले, उससे बचा ले। दुआए कुमेल में मौला अली क्या कह रहे हैं? दुआए कुमेल जो एंड हो रही है उसमें क्या अली कह रहा है कि परवरदिगार तू इंसानों के और
جنہ کے شر سے محفوظ رکھ. تو اتنا بڑا شر ہے یہ, آپ اس سے ہمیشہ پروٹیکٹڈ رہنا. تو نبی آدم کے دو بیٹے حابیل اور قابیل, حابیل کو سکسیسر بنایا, قابیل کو کچھ نہیں بنایا. نظر پیش کی, حابیل کی نظر ایکسیپٹ ہو گئی, قابیل کو چھوڑ دیا. بات کل یہاں تک پہنچی تھی. بس قابیل کے بعد شیطان گیا, جا کر کہنے لگا کہ تم یہاں کیا بیٹھے ہوئے, تمہارا تم بڑے بھائی ہو اور تمہارا چھوٹا بھائی سکسیسر بن گیا, اس کی نظر ایکسیپٹ ہو گئی, تو اب تو یہ عالم ہوگا کہ تمہاری اولاد اور اس کی اولاد میں دونوں میں فخر کریں گے. اس کی اولاد بولے گی کہ میرے باپ کو یہ ملا, تجھے کچھ نہیں ملا. تو قابیل نے کہا دین واٹ یو وانٹ می ٹو ڈو, تو اس نے کہا یار ایسا کرو اس کو مار ڈالو. قابیل نے کہا مار ڈالو, کیسے مارو؟ اس نے کہا اٹس ویری ایزی, ایک برڈ اوپر اڑ رہی تھی اس کو پکڑا شیطان نے. اچھا شیطان ہمیشہ یاد رکھے جو آتا ہے نا بڑا ہینڈسم بن کے آتا ہے, تو اب کیئرفل رہے کہ کوئی ہینڈسم آ جائے نا. یہ بات لڑکیوں کے لیے بھی کہہ رہا ہوں, تو کوئی اسمارٹ ہینڈسم ہے تو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. ہمیشہ کیریکٹر دیکھو, ولایت علی دیکھو اور کچھ مت دیکھو, اسلام دیکھو, اسلام دیکھو. آیا اس نے کہا کرنا کیا ہے, اس نے ایک برڈ کو پکڑا شیطان نے, پتھر کو لیا اور برڈ کے سر پہ مار دیا, مر گیا برڈ. اس نے کہا سمپل طریقہ دے رہا ہوں, تم اپنے بھائی کے سر پہ پتھر مار دو. تو اس نے قابیل نے پوچھا مارنے سے کیا ہوگا, تو کہا وہ مر جائے گا, تم ایک ہی رہو گے تو اللہ تمہاں کو بنا دے گا, آدم کسی طرح تم کو بنائیں گے. اس کو یہ پتا نہیں تھا کہ ایک اولاد بھی ہو سکتی اور بھی کچھ ہو سکتا. قابیل نے کہا یہ تو بہت اچھا آئیڈیا ہے. نبی آدم حج پہ گئے ہوئے تھے, میں نے کل کہا تھا کہ خانہ کعبہ آج کی شکل کا نہیں تھا اس زمانے میں. جب ابراہیم نبی کے واقعات آئیں گے تو میں بتاؤں گا کہ خانہ کعبہ کس حالت کا تھا. اس وقت جو کعبہ تھا وہ ایک نور کا, پورا ایک نور کا خیمہ تھا, کیمپ تھا وہاں پہ. اس کے اطراف ملائکات گشت کرتے تھے, طواف کرتے تھے, اور آدم نے بھی جا کے وہاں حج کیا تھا. نبی آدم اور حوا مکے گئے, یہ واقعہ ہے فلسطین اور سیریا کے بیچ میں کا. نبی جناب حابیل ایک پہاڑ پہ ایسا لیٹے ہوئے تھے. حابیل کی وائف پریگننٹ تھی, قابیل کی وائف پریگننٹ تھی. قابیل حابیل کے پاس آیا, بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے پاس آیا, آگے کہنے لگا کہ حابیل میں تجھے ماننا چاہتا ہوں. تو حابیل نے کہا مجھے کیوں ماننا چاہتے, تو کہا میں تم بابا کے بہت کلوز ہو تو میں تمہیں مار دوں گا. حابیل بھاگنے لگے, چھوٹا بھائی یہ پیچھے پیچھے بھاگ رہا تھا. اچھا اس وقت کی جو ہائٹس بتائی گئی, ہائٹ نبی آدم کی جو ہائٹ تھی وہ 21 فیٹ کے تھے, 21 فیٹ. آج کل 6'2" 6'3" ہو گئے تو لوگ یوں دیکھتے ہیں, بولتے ہیں واہ واہ کیا ہینڈسم آدمی ہے. اس زمانے میں 21 فیٹ کے تھے آدم, جناب حوا 18.5 کی تھی. آپ بولیں گے آپ نے گنا, میں نے گنا نہیں, میں نے کتاب میں پڑھا. آپ یہ کاؤنٹ کر رہے دیکھیے, 21 فیٹ کے نبی آدم, 18.5 حیات الخلوب کی روایت پڑھو, 18.5 فیٹ کی جناب حوا. قابیل جو ہے وہ 15 فیٹ کا تھا, جناب حابیل 17 فیٹ کے تھے. اتنے بڑے بڑے, اگر آپ کو اگر وہ ہو تو جا کے جناب حابیل کی خبر سیریا میں دیکھیں, ماسف اتنی بڑی ہے. بہرحال وہ نہیں ہے, بہرحال بتا رہا ہوں آج بھی خبر ہے. میں حیات الخلوب, تاریخ اسلام اور قصص الانبیاء تین کتابوں سے پڑھ رہا ہوں. میں نے بتایا کل ان کتابوں میں یہ ہائٹ جو لکھی گئی ڈفرینٹ ڈفرینٹ ہے, لیکن میں نے جو لاسٹ روایت ہے وہ لی, اور روایت تو اور آگے 25 فیٹ کی بھی ہے. تو بہرحال 18 فیٹ کی, 21 فیٹ کے نبی آدم تھے. قابیل اور حابیل, حابیل تھوڑے اور ہینڈسم تھے, قابیل تھوڑا کم تھا. تو قابیل جناب حابیل کے پیچھے بھاگ رہا تھا, حابیل آگے آگے, چھوٹا بھائی آگے بڑھا. اس زمانے میں زمین پہ کچھ نہیں, ٹوٹل 6 آدمی ہیں زمین کے اوپر, آدم حوا حابیل قابیل ان کی دونوں وائف, ابھی بچے نہیں ہوئے, پوری دنیا میں صرف 6 آدمی اور اتنے اونچے اونچے یہ لوگ. حابیل آگے آگے بھاگ رہے تھے, قابیل پیچھے پیچھے بھاگ رہا تھا, ہاتھ میں اس کے پتھر تھا, ایک راک تھا, بھاگ رہا تھا. ایک سٹیج ایسا آیا کہ جناب حابیل نے دیکھا کہ قابیل نظر نہیں آ رہا, وہ آ کے ایک پتھر کے اوپر اپنے سر رکھ کر وہ لیٹ گئے. جیسے ہی لیٹے قابیل تھوڑی دیر کے بعد آیا اور بڑا راک پتھر لے کے ان کے سر پہ مار دیا. بس زمین کا پہلا مرڈر, زمین کے اوپر زمین بننے کے بعد پہلا مرڈر جو ہوا,
खून ना खून बहा, जैसे सर पे मारा ब्लड निकला, कुछ ही लम्हों में मलकुल मौत ने आके हाबिल की रूह ले ली। जैसे ही हाबिल की शहादत हुई पूरी जमीन पे जलजला आ गया, आंधियां चलने लगी। नबी आदम उस वक्त मक्के में खाने कबा के बाद तवाफ कर रहे, घबरा गए, ये क्या हो गया। जिब्राइल आए, आदम ने पूछा जिब्राइल ये हालात ऐसे कैसे हो गए, तो क्या तुम्हें नहीं मालूम तुम्हारे बड़े बेटे ने अपने छोटे बेटे को का मर्डर कर दिया। आदम का गिरिया रोने लगे। इधर हाबील की लाश उसने उठा, शैतान फिर आ गया। शैतान ने आके कहा कि इसको दफन करो, लेकिन खुद बताता नहीं। हाबील ने हाबील की बॉडी को उठाया। रिवायतों में है कि एक महीने तक, बास रिवायतों में, एक महीने की रिवायत नहीं पढ़ रहा, मैं बता रहा तारीख में जो हिस्ट्री में, एक महीने तक घूमता रहा लेते, जानवर पीछे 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 चलते रहे। एक स्टेज ऐसा आया कि वो मशहूर वाकया कि दो कव्वे क्रो आए और आकर एक दूसरे से लड़े, वो अल्लाह ने भेजा था। लड़े, लड़ने के बाद एक मरता है तो दूसरा अपनी चोंच से ज़मीन को खोदता है, उसको दफन करता। तो उस वक्त हाबील ने उसको, हाबील ने उसको देख के कहा यार मैं इससे भी गया गुजरा हूँ, ये इसी जानवर को बेहतर है। तो उसको दफन किया, हाबील को दफन कर दिया। दफन करके हाबील जो है फलस्तीन के पास आ गया। नबी आदम वापस आए, आके हाबील से पूछा कि ये बता तूने हाबील को क्यों मारा, पहला झूठ जमीन के ऊपर। उसने कहा नहीं मैंने नहीं मारा। देखते जाए जमीन पे झूठ कैसा चलने लगा, स्टार्ट कर, पहला झूठ उसने कहा नहीं मैंने नहीं मारा। आदम ने कहा तूने मारा, इसने कहा नहीं मैंने नहीं मारा। अब सुनिए आप, आदम ने, हाबील ने कहा कि प्रूफ क्या है कि मैंने मारा, खून कहां है। आदम, जनाब आदम उस मकाम पर आए हाबील के, हाबील के साथ कि जहां मर्डर हुआ था वहां पहुंचे। जब पहुंचे तो उसने कहा कहां है खून कहां है, अगर मारता तो खून होता। तो उस दिन, गौर से सुने, उस दिन जनाब आदम ने उस जगह पे जहां पे मर्डर हुआ था, जहां खून गिरा था, उस वक्त उस जमीन को देखकर कहा कि तुझे शर्म नहीं आती कि तूने खून को एब्जॉर्ब कर लिया। तूने जमीन से कहा कि तूने एब्जॉर्ब कर लिया और एक नाहक खून बहा। वो दिन है और आज का दिन है, आजमा के देखना। वो दिन है और आज का दिन है, 25,000 ईयर्स लगभग अप्रॉक्सीमेटली गुजर गए पूरी हिस्ट्री को। 25,000 साल में ले रहा हूं, उससे कम भी हो सकता, ज्यादा भी हो सकता। 25,000 ईयर्स पहले जमीन पे पहला खून गिरा, ब्लड गिरा। तो ब्लड को, जमीन को देखकर आदम ने बद्दुआ दी कि तूने एक्सेप्ट कैसे किया, तूने अब्सॉर्ब कैसे किया। आज 25,000 साल से कोई खून जमीन पे गिरता है, जमीन उसको एब्जॉर्ब नहीं करती। ये अजीब मौजिजा है। अब आप कोई जानवर को जिबा करें, गोट को जिबा करें, शीप को जिबा करें, कैमिल को जिबा करें, खून जो जमीन पे आएगा जमीन एब्जॉर्ब नहीं करेगी, ऊपर सूख जाएगा, वो जमीन के ऊपर ही रहेगा, एब्जॉर्ब नहीं करेगी। वो नबी आदम की बद्दुआ है जमीन को कि जिसकी वजह से आज खून जमीन एक्सेप्ट नहीं करती, एब्जॉर्ब नहीं करती। ये नबी आदम, वहां से आदम ने अपने बेटे को डांटा। हाबील ने क्या किया, अपनी वाइफ को लेकर यमन चला गया, आप अपने बाप को छोड़ दिया। पहली मर्तबा बेटे ने बाप को छोड़ा। अब अगर कोई बेटा छोड़ के जाता है, एक मैसेज है, एक मैसेज है यूथ के लिए, यूथ के लिए मैसेज है कि अपने ओल्ड पेरेंट्स को छोड़ के घर से मत जाओ। जितने दिन अपने पेरेंट्स के साथ रहोगे वो रहमत का शेड है जो तुम्हारे ऊपर है, समझे। पेरेंट्स को छोड़ के मत जाओ। हाबील अपनी वाइफ को लेकर चला गया, कहां गया, यमन गया। यमन गया, वहां शैतान आ गया। शैतान आगे कहने लगा कि हाबील अब यू आर माई फ्रेंड नाउ। तो उसने कहा यस आई एम योर फ्रेंड, तो लेट्स स्टार्ट अवर न्यू लाइफ। उसने लाइफ को स्टार्ट किया वहां पे, शैतान के इंस्ट्रक्शंस के ऊपर। कैसा, इधर जनाबे हाबील का जो वाइफ प्रेग्नेंट थी, एक बेटा पैदा हुआ, उसका नाम भी आदम ने हाबील ही रखा। वो लाइफ गुजर रही थी, वो बेटा बड़ा हुआ, फिर उसके लिए एक हूर आई, उससे शादी हुई। उसके बाद जनाबे आदम को एक और बेटा पैदा हुआ 50 साल या 100 साल के बाद। जनाबे आदम की पूरी लाइफ जो, उस जमाने में नबियों की लाइफ बड़ी बड़ी होती थी, आदम नबी की जो लाइफ थी, तीन रिवायत है, एक 930 ईयर्स की है, एक 1000 ईयर्स की है, एक 1030 ईयर्स की, तीन रिवायत है। नबी आदम 1030 साल इस जमीन पे जिंदा रहे
और उनके 40,000 बच्चे थे, जमीन जो फैली, जमीन पे जो औलाद की औलाद, औलाद की औलाद, मतलब नबी आदम के बच्चे नहीं थे, सेकेंड थर्ड फोर्थ जनरेशन तक जो जा रहा था वो 40,000। जब नबी आदम की वफात हुई, जब इंतकाल हुआ उनका, तो उस वक्त उनकी औलाद, ग्रैंड ग्रैंड चिल्ड्रन जो थे, वो 40,000 की आबादी इस जमीन पे हो गई थी। इन्हें शुरू एक आदमी से हुई, दो से हुई, चार हुए, छह हुए, फिर वहां से जनरेशन चलने लगा। तो 40,000 उस वक्त जब आपकी डेथ हुई, 1030 साल, 1030 ईयर्स के पीरियड में 40,000 आपके ग्रैंड चिल्ड्रन हो गए थे, ग्रैंड ग्रैंड चिल्ड्रन हो गए थे। तो इधर नबी आदम का बेटा हाबील, हाबील का बेटे का नाम भी आपने हाबील रखा, और उसके बाद आपका दूसरा बेटा पैदा हुआ नबी आदम को, वो शीश हुए, उनका नाम शीश है, जो नबी आदम के सक्सेसर बने बाद में, इन्हें दूसरे नबी शीश थे। अब वहां से भी जनरेशन चला। इधर नबी आदम अपनी औलाद को समझा रहे, उधर हाबील पहुंचा। अच्छा, हर औलाद के लिए, शीश की जो औलाद हुई उसके लिए भी अल्लाह ने जन्नत से हूरों को भेजा, हूरों के साथ उनका जनरेशन चला। हलाल शुरू से हलाल है, से थर्ड जनरेशन के बाद फिर कजन में शादी हुई, थर्ड जनरेशन के बाद कजन्स में शादी हुई, एक जगह लड़की हुई, एक को लड़का हुआ, फिर लड़की वहां हुई, लड़का यहां हुआ, तो एक दूसरे से शादी हुई। और यहां पे जो ये क्रिश्चियनिटी और यहूदीज्म का जो इन्फ्लुएंस हमारी चिल्ड्रन, हमारे किड्स के ऊपर है, हमारे यूथ के ऊपर है, कि कजन्स के साथ शादी नहीं करना। याद रखो दोस्तों, हलाल मोहम्मदी शुरू से हलाल है। अगर इस्लाम हलाल करता है, या आप, मुझे ये नहीं मालूम कि आपका क्या कल्चर है, लेकिन पूरा अमेरिका का जो कल्चर है, हमारी शिया कम्युनिटी का, वो ये कल्चर है कि बड़े आराम से कह देते ये कजन है, कजन के साथ थोड़ी होती शादी, ये तो हमारा भाई है। बाबा, मुंह से बोलने से भाई थोड़ी होता, समझ रहे? कोई लड़की कह दे ये मेरा भाई है, बोलने से भाई नहीं होता। ये देखो इस्लाम भाई बना रहे, वसल इंपॉर्टेंट, वो कजन्स के साथ जरूर करो। ये बच्चे खराब बनते, बच्चे बीमार होते, इमैच्योर पैदा होते, डिसेबल पैदा होते, ये फिक्र है आपकी, ये फिक्र है आपकी। अगर अल्लाह जिसको जायज कर दे उसको हम हराम नहीं करना। अल्लाह अगर हलाल कर दे तो आपको, यू डोंट हैव एनी राइट कि आप उसको हराम करें, कि कजन है, कजन्स तुम करो कजन्स में शादी। क्यों? ये सीरत देखो, आज मैंने बताया कि बीबी ज़ैनब, बीबी उम्मे कुलसूम के जो हस्बैंड्स थे, मौला अली ने अपने बड़े भाई जाफर तैयार के दोनों बेटों से शादी की। तो फर्स्ट कजन्स, और अरब में आज भी इब्ने अम कहते, इब्ने अम अरब में आज भी, मैं 25-30 साल से अरब में हूं, लास्ट 30 ईयर से, तो आई नो अरब का कल्चर क्या है, 30 ईयर से मैं देख रहा हूं, इब्ने अम कह के वो लोग शादी करते ने। फर्स्ट कजन, चचा का बेटा, चचा की बेटी लाजिम है। मैं ये नहीं कहता कि आप उसी में जाओ, बहरहाल वो जायज है। ये कल्चर को निकालो जहनों से कि ये क्रिश्चियनिटी और यहूदीज्म का कल्चर है, हमारा इस्लाम का कल्चर नहीं है। चार जनरेशन के बाद फिर कजन्स में शादी होने लगी, उस शादी से फिर इस्लाम फैला, वो औलाद फैली। इधर हाबील, हाबील ने वहां पहुंचते कि यमन में, सवाल आया था अभी क्वेश्चन आंसर सेशन में कि ये बुत परस्ती कब की है। पहला जो मजहब इस्लाम के बाद आया, फर्स्ट रिलीजन जमीन पर इस्लाम है, इन दीना इंदल्लाह इस्लाम, जो अल्लाह का सबसे फेवरेट रिलीजन है वो इस्लाम है। फेवरेट रिलीजन ऑफ अल्लाह इज इस्लाम, पहला मजहब इस्लाम है। दूसरा मजहब जो है वो बुत परस्ती नहीं, आतिश परस्ती, आग की पूजा। पारसी लोग, इंडिया में पारसी है, जो ईरान में पहले हुकूमत थी पारसियों की, आग की पूजा। शैतान ने आग को सुलगवाया काबिल से और कहा देखो इसमें कितना पावर है, तुम इसको, ये तुम्हारा खुदा है। तो काबिल की औलाद आतिश परस्त, पहली जो पूजा हुई अल्लाह के अलावा वो आतिश परस्ती के। हाबील की औलाद कैसे चली, मैं बड़ी एहतियात से पढ़ो, बड़ी एहतियात से, केयरफुल सुने। हाबील के बारे में ये कि जो आतिश परस्त, जो आग की पूजा करते, आज भी इंडिया में पारसी लोग, उनमें जो शादी होती है भाई और बहन में होती है, समझ में? मैं इससे ज्यादा नहीं बोलता, ये आज का मजहब नहीं है, ये उतने साल पुराना मजहब है। खाबील के लिए अल्लाह ने कोई जन्नत से हूर या जिन्ना को बाद में नहीं भेजा था, इनमें जो शादी हुई, इनका जो नस्ल चली, और इसकी औलाद तूफान नूह, जब मैं कल नबी नूह के वाकयात पढ़ूंगा तो बताऊंगा, तूफान नूह तक खाबील की भी औलाद
40 या 45 हजार या 50 हजार की हो गई थी, हराम की औलाद। भाई बहनों की शादी, भाई बहनों की शादी, फिर कजन्स में जैसा भी हुई, मैं इसके डिटेल मेंबर पे नहीं बोल सकता। तो आज भी ये कल्चर आज भी है बॉम्बे में, इंडिया में, जहां भी पारसी है, दे डोंट माइंड टू मैरी ब्रदर एंड सिस्टर। आज भी, बस इससे ज्यादा मैं नहीं बोलता। इनकी नस्ल वहां तक चलने लगी, काबिल की नस्ल। दूसरा जो काम किया था शैतान ने, काबिल के जरिए आग की परस्तिश कराई। तीसरी चीज ये कराई कि मूर्ति स्टैचूज बनवाए, स्टैचूज बनवा के कहा ये तुम्हारा खुदा है। तो बुत परस्ती जो हिंदुइज्म में, ये भी बहुत ओल्ड रिलीजन, काबिल के जमाने का। स्टैचूज को पूजा करते थे, मूर्ति को या आग को पूजा करते। और उसी वक्त शैतान ने शराब नोशी शुरू कर दी थी, शराब बनवाया था, ड्रिंक लिखा, और वो पीने लगे थे। चौथी चीज ये करवाई थी, जिना आम हो गया था, उसके बाद एडल्ट्री भी हो गई थी, उसके बाद म्यूजिक, ये बांसुरी जो है, अब तो ड्रम्स और पता नहीं क्या क्या चीजें हैं, मुझे पता भी नहीं है। अगर मैं मुंह भी खोलूंगा तो आप कहेंगे आपको कैसे मालूम, तो इसलिए मैं खोलना भी नहीं चाहता। यू अंडरस्टैंड नाउ, बिलीव मी, मुझे यकीन करो मुझे नहीं मालूम, लेकिन आप न्यूज में पढ़ते हैं, किताबों में पढ़ते हैं, देखते हैं, तो लेकिन पहले ही जो म्यूजिक शो बांसुरी की शुरू था, वो शैतान ने शुरू करी थी म्यूजिक। वो इसीलिए आप सोचो म्यूजिक कितनी आराम है, कब की है ये इज्जत, शैतान ने शुरू की। पहली मस्जिद से अगर जिसको याद है, या नेट पे जाके देख लें कि म्यूजिक क्या चीज है, कितना बड़ा गुनाह है। मेरी ख्वाहिश है आपसे, आई रियली रिक्वेस्ट, आप सबसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं, आई बेग यू, लिटरली आई बेग यू, यूथ को, लड़कियों को, लड़कों को, टेलीफोन के टोन्स बदलो, और 8 रबी लेवल के बाद कभी म्यूजिक नहीं सुनना। अगर आज आपने अहद किया, मिसाल के तौर पर अगर आज अहद किया, ये इतना बड़ा रिवॉर्ड है, आप देखना आपकी लाइफ में आपकी डेस्टिनी कैसे बदलती है। लीव समथिंग फॉर इमाम हुसैन, इमाम हुसैन ने जंग की थी, तो म्यूजिक को छोड़ना लाजिम है। शिया की पहचान म्यूजिक सुनना नहीं है, कभी मत सुने, यूथ से कह रहा, टेलीफोन और घर में और मतलब हर वजह का सिस्टम लगा हुआ है, मैं ज्यादा नहीं बोलता, हर वजह का, गाड़ी ऑन करते हैं जो खूबसूरत आवाज से, मुझसे कहा मौलाना रात में नींद नहीं आती जब तक हल्की हल्की आवाज नहीं सुने, धीमी धीमी, जब तक टेलीफोन, और कहते हैं, मैंने कहा यार तुम्हारे पेरेंट्स ने बना के दिया, कहा पेरेंट्स क्या, किसी को पता ही नहीं चलता, टेलीफोन लेते हैं, ईयरफोन लगाते हैं, हल्की हल्की म्यूजिक चलती है, खूबसूरत नींद आती है, नींद को लाने के लिए स्लीपिंग पिल नहीं खाते, म्यूजिक सुनते हैं, वेरी गुड यार, कब से शुरू है, काबिल, काबिल के जमाने का है। स्टॉप दिस, बिलीव मी, अगर आप स्टॉप करेंगे ना, यू विल सी द ब्लेसिंग ऑफ इमाम रियल। अगर ब्लेसिंग चाहते हो ना, अपनी लाइफ को चेंज करना चाहते हो, ये दुआ मत मांगो, पहले सबसे पहले उस हराम को छोड़ो कि जिसको इस्लाम ने हराम किया। कब का है देखे, शैतान ने यह शुरू किया म्यूजिक, और इधर काबिल का जनरेशन बढ़ने लगा, इधर काबिल का जनरेशन नबी आदम की औलाद बढ़ने लगी। 100 साल के बाद अल्लाह ने आदम को के पास सहीफे भेजे, बुक्स भेजे, और अल्लाह ने हुक्म दिया आदम को कि जाकर तबलीग करो। नबी आदम चले काबिल के पास, गए तो देखा पूरा शैतान का पूरा डोमिनेशन है, कहीं जाते तो म्यूजिक चलती है, कहीं गए तो शराब चल रही, कहीं मिसाल के तौर पर ये डांस चल रहा, और एक हंगामा। आदम ने जाके कहा व्हाट आर यू डूइंग, इंग्लिश में नहीं कहा, समझे, इंग्लिश में नहीं कहा, उर्दू में कहा, फारसी में कहा, अरबी में कहा, हिब्रू में कहा, सैलानी में कहा। अब वो शैतान का पूरा कंट्रोल काबिल के, उसने कहा आई डोंट केयर, मुझे तो ऐसे ही रहना है। अब आदम ने तबलीग की, चंद लोग काबिल के पास से निकल के काबिल नबी के पास आए। अब यहां से जिंदगी गुजरने लगी, जिंदगी चलने लगी, अब इसी तरह से कन्फ्लिक्ट होने लगी। नबी आदम की एज बढ़ती गई,
1030 ईयर्स के करीब आदम हो गए। मैं पूरे वाकयात को छोड़ो इसलिए कि टाइम नहीं है और घड़ी बिल्कुल आगे बढ़ते जा रही। लास्ट स्टेज आदम का आ गया। जब नबी आदम का आखिरी स्टेज आया तो नबी आदम ने अपने बेटे शीश को अपना सक्सेसर बनाया। सक्सेसर बनाने के बाद कहा, अच्छा इस ज़माने में आदम मक्का आके रहने लगे थे, फलस्तीन यमन छोड़ के मक्के में आ गए थे, खाने काबा के पास। मक्के में आपकी ज़िंदगी गुजर रही थी, तो एक स्टेज ऐसा आया कि आदम बीमार हुए। पहली मरतबा एक नबी जो पहला इंसान था उसका लास्ट स्टेज देखे आप कैसा आया। बिल्कुल एक बीमारी, हल्की हल्की बुखार आया, बीमारी आने लगी। तो बीमारी आई तो जनाब आदम ने अपने बेटे शीश से कहा कि कोहे अबू खुबैस जो माउंटेन है, बहुत बड़ा माउंटेन है मक्के में, खाने काबा के सामने, कहा वहाँ जाकर अल्लाह से दुआ करो और कुछ मेडिसिन लेके आओ, दुआ करो तो अल्लाह तुमको मेडिसिन भेजेगा। तो जाकर आदम हाबील ने दुआ की, जनाब शीश ने दुआ की, उनका जुमला क्या था कि परवरदिगार तेरा पहला बंदा हाँ ज़मीन पर जो आया वो बीमार है, कुछ दवा दे दे। देखिए दुआ मांगने का तरीका, तू करीम है, तू शाफी है। आप देखेंगे अल्लाह को कोई बीमार है ना, तो अगर कोई शख्स 110 मरतबा या शाफी हो या शाफी हो या शाफी हो या शाफी हो, बीमार के पास सर पे हाथ रख के या शाफी हो पढ़े या सलामो पढ़े, इसलिए कि ये भी जो है अल्लाह ज़िंदगी देता है, बीमारों को शिफा होती है या शाफी हो पढ़ने से या सलामो पढ़ने से। 110 मरतबा पहले 5 सलवात बाद में 4 सलवात पढ़ के अगर रोज़ आप अपने लिए भी या शाफी हो या काफी हो या सलामों पढ़ के आप अपने ऊपर ब्लो कर लें, लोगों बीमारों पे ब्लो करें और अपने रिश्तेदारों पे बीवी बच्चों पे, तो अल्लाह उसको बीमारियों से बचाता है। जनाबे शीश ने जाकर दुआ मांगी, ये अल्लाह के नाम लिए, नाम लिए तो इन जो दुआ बर्तन लेके गए थे उसमें दवा आई और जैतून, जैतून आया, जैतून लाकर खिलाया, तो फिर जनाब आदम ने सर्वाइव किया। फिर बीवी जनाब आदम बीमार हुए। जब जनाब आदम शदीद बीमार हो गए तो फिर शीश गए वहां पे दुआ करने के लिए, तो जिब्राइल आके कहा शीश तुम वापस जाओ, इसलिए कि मैं कफन लेके जा रहा हूँ आदम का। जन्नत से कफन आया आदम के लिए, आखिरी वक्त आया, विल लिखी, आदम की रूह निकल गई। जनाबे जिब्राइल ने इनको कफन दिया हाशीश को, जनाबे शीश ने जनाबे आदम को गुसल दिया, कफन पहनाया। फिर ये मलक नमाज पढ़ते हैं जनाबे आदम के पीछे, उनकी पूरी औलाद नमाज पढ़ती है मैयत के पीछे। नमाज पढ़ने के बाद आपके ताबूत को, आपके कॉफिन को लेके कोहे अबू खुबैस पहाड़ है सामने, वहाँ लेके जाके दफन कर दिया। अब यहाँ पे इख्तलाफ है, आप इंटरेस्टिंग बातें सुने। कोहे अबू खुबैस पे जब इनके कॉफिन को दफन किया तो अल्लाह ने जनाब नूह को, जब नूह का तूफान आया, कल आप सुनेंगे तूफान में, तो जब साइक्लोन आया था नूह का, तो जब इनकी कश्ती खाने काबा के पास पहुंची थी तो नबी नूह अपनी कश्ती में से नीचे उतरे थे, अपनी आर्क में से उतर के जाके कोहे अबू खुबैस से, अच्छा नूह नबी और जनाब आदम का जो पीरियड है वो कम अज कम 2000 साल का है, यानी आदम के बाद जो पहला उलिल अज़म पैगम्बर आया नूह, यानी 2000 ईयर्स पहले आदम की वफात हुई थी, 2000 ईयर्स के बाद ये एक तूफान आया नूह का, तो 2000 साल तक इनका कॉफिन वैसी था। जब ये आदम नूह कश्ती से उतरे थे, इनके कॉफिन को अपने कश्ती में रख लिया था, अपने बोग आर्क में रखकर, ये पूरा तूफान जब साइक्लोन खत्म हुआ और ये साइक्लोन खत्म होने के बाद इनकी कश्ती कोहे जूदी पे जाके रुकी, जब कल वाकयात आएंगे तो बताऊंगा, तो मस्जिद कूफा के पास रुकी। फिर नबी नूह ने अपने जद ग्रैंड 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 फादर 2000 ईयर्स पहले नबी आदम, उनके कॉफिन को उठाया, उठा के क्या किया, एक बहुत बड़ी ग्रेव बनाई। कहां बनाई? नजफ अशरफ में बनाई। अल्लाह हमको की ज्यारत नसीब करे। नजफ अशरफ में बहुत बड़ी ग्रेव बनाई। एक ग्रेव में क्या किया, नबी आदम को दफन किया। एक ग्रेव बनाई नूह ने अपनी, और उसके बाद आप देखें मौजिजा देखें, मौजिजा देखें। उसके बाद एक प्लेट लिखी, इतनी बड़ी एक प्लेट बनाई, प्लेट पे हिब्रू जबान में, उस जबान में की जो जबान थी, लैंग्वेज थी, उसमें लिखा कि ये जो खबर है, एक तो अपने लिए, एक नबी आदम को दफन किया, तीसरी बनाई किसके लिए, ये लिखा कि ये खबर जो मैं बना रहा हूं, ये आखिरी नबी, प्लीज गौर से सुने, आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफा, उनके वारिस, उन सलावत पढ़े मोहम्मद वाले में, नबी नूह ने लिखा, नूह ने आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफा, उनके सक्सेसर अली इब्ने अबी तालिब की ग्रेव है,
तो ये जो ग्रेव मौलाली की नजफ अशरफ में बनी वो नू नबी ने बनाई थी और बनाकर प्लेट लगा दी थी। इसलिए जब मौला की 21 रमजान को शहादत हुई 40 हिजरी में, तो मौला ने इमाम हसन इमाम हुसैन से कहा था कि तुम एक मकाम पे जाना, उस मकाम पे जब पहुंचना तो मिट्टी को हटाना, जब मिट्टी को हटाओगे तो एक तख्ती नजर आएगी, उस तख्ती पर लिखा होगा कि रसूल के वारिस, इन्हें वारिस रसूल, अब सखीफा वकीफा जब छोड़ो, ये तारीख हसन अंबिया की पढ़ो कि 25,000 साल पहले नू नबी कह रहा है कि आखिरी नबी का वारिस अली इब्न अबी तालिब है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। खाली ये हदीस खसस अल अंबिया अहले सुन्नत की किताब है, उस किताब से रेफरेंस दे रहा हूं, हयातुल खुलूब अल्लामा मजलिसी, आप खुद अंदाजा लगाइए 25,000 साल पहले नबी कह रहा है ये वारिस है। फारूक को और सिद्दीक को नहीं कहा, समझ रहे? मैं ना नाम नहीं लिया ना किसी का, ना फारूक को कहा ना सिद्दीक को कहा। फारूक भी हमारा मौला, फारूक आजम भी अली है, सिद्दीक अकबर भी अली। तो इमाम हसन को मौला ने वसीयत की थी कि जाके देखना, मिट्टी हटाई तो तख्ती नजर आई, ये नबी नूह का। जनाब आदम को दफन कर दिया, कॉफिन उठा, कोहे अबू खुबैस पे दफन किया। जनाब शीश नबी का पीरियड चला, अब इनके हालात में ज्यादा नहीं पढ़ूंगा, शीश नबी के पीरियड 700 ईयर्स ये जिंदा रहे, इन्होंने तबलीग की। उस वक्त तक जमीन पे जनरेशन बाय जनरेशन फैलने लगा। शीश के बाद उनके बेटा, उसके नबी आदम के 1,000 साल या 1,500 साल के बाद जो बड़ा नबी आया उसका नाम है इदरीस, नबी इदरीस। नबी इदरीस में कई क्वालिटीज थे। नबी इदरीस ने 40 सिटीज को आबाद किया था, 40 शहर जमीन पे, इसलिए कि इन नबियों ने काम किया जमीन के ऊपर, मुख्तलिफ एरियाज में जाते थे और जाके शहर को आबाद कर, 40 सिटीज को नबी इदरीस ने आबाद किया। नबी इदरीस आए थे इराक में, बाबिल में, और आपका जो कैप्टन था, आप जो रहते थे, अच्छा नबी इदरीस के कई चीजें, नबी इदरीस से पहले जो इंसान थे वो जो कपड़े पहनते थे वो लेदर के पहनते थे, स्टिच क्लोथ्स की ईजाद नबी इदरीस की है। आप समझ रहे हो, जो हम स्टिच क्लोथ्स पहनते हैं ना, नबी इदरीस खयात थे, टेलर थे बाय प्रोफेशन। इनका ऑफिस, इनकी शॉप जो है कहां थी आपको पता है? मस्जिद सहला इराक में जो है, मैं मस्जिद सहला के बारे में भी बताऊंगा, एक अजीब हिस्ट्री है ये। मस्जिद सहला में नबी इदरीस रहते थे, उनका प्रोफेशन वो कपड़े सीते थे, इन्होंने ईजाद किया, ये फाउंडर है स्टिच क्लोथ्स के। उससे पहले लोग जैसे जब जनाब आदम जन्नत से आए थे तो पूरे आपके ऊपर लीव्स थे, जन्नत के पत्ते थे, फिर आने के बाद कपड़े का पहने, स्टिच क्लोथ्स कोई नहीं पहनता था। नबी आदम इदरीस से पहले कोई चप्पल नहीं पहनता था, शूज नहीं पहनता था, इसकी इजाद भी नबी इदरीस की, जूता पहनना। तीसरी चीज, ये जो हथियार बनाए गए इसकी इजाद भी नबी इदरीस की है, आइटम की नहीं। नबी इदरीस हथियार की इजाद किया। नबी इदरीस 9 लैंग्वेजेस जानते थे, जाहिरी तौर पर 9 जबाने, मुख्तलिफ जबानों में आप जाकर वो करते थे। नबी इदरीस वॉज वेरी सॉफ्ट स्पोकन, बहुत, वैसे हर नबी सॉफ्ट स्पोकन है, वैसे इदरीस के बारे में एक बड़ा था। पांचवी इनका कमाल है कि पहला यह नबी है, पहला नबी है जिसको अल्लाह ने जिंदा जमीन से आसमान पे उठा लिया। 4 नबी जिंदा है आज, इदरीस जो आज लगभग 20,000 ईयर से जिंदा, लगभग 20,000 ईयर से इज अलाइव, ऊपर चौथे आसमान पे है जन्नत में। खिजर नबी जो पानी में, समंदरों में, इदरीस ऊपर, इलियास डेजर्ट्स में, सहरा में, नबी ईसा 4th आसमान के ऊपर। 4 नबी में 2 नबी आसमान पे, 2 नबी जमीन पर है, खिजर और इदरीस। पानी में अगर कोई मोमिन डूब के मर जाता है तो नमाज जनाजा जनाब खिजर पढ़ाते। सहरा में कोई मर जाता है डेजर्ट्स में, जिसका कोई रिश्तेदार रिलेटिव नहीं होता, उसकी नमाज नबी इलियास पढ़ाते जो सहरा में है।
اور خضر نبی پانی کے اندر سمندر. قرآن کہہ رہا نبی موسیٰ کے جب واقعات آئیں گے تو میں بتاؤں گا کہ خضر نبی وہاں کیا کر رہے. تو چار نبی زندہ ہے, اس میں ادریس جو ہے وہ سب سے پہلا نبی جو زندہ ہے. اب ادریس زندہ کیسا ہے, بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے. ادریس نے ایک دن اللہ سے دعا کی کہ پروردگار میں تیری یہ عبادت بہت کرتے تھے, مسجد سہلا کوفہ میں جو ہے, آپ اگر اب زیارتوں پہ جائیں انشاءاللہ تو میں 5 منٹ مسجد سہلا کے بارے میں بتاتا ہوں کہ مسجد سہلا وہ پہلی مسجد ہے خانہ کعبہ کے بعد جو ایکسٹراڈینری مسجد ہے. وہاں کی دعائیں, وہاں پہ چوتھے امام کا مصلی ہے, نبی ابراہیم کا مصلی ہے, خضر کا مصلی ہے, ادریس کا مصلی ہے, الیاس نبی کا مصلی ہے, وہاں پڑھے نماز. آپ دیکھیں کتنی پرانی ہے, زمانے کے امام کا مدرسہ ہے, مصلی ہے جہاں امام پڑھتا ہے, اور جہاں امام نماز پڑھتا ہے وہاں کا ایک عمل دیتا ہوں میں آپ کو. جو مسجد سہلا کی جناب ادریس کی مسجد ہے, وہاں ایک جگہ ہے مسجد سہلا میں, آپ زیارت پہ جائیں گے انشاءاللہ تو آپ جا کے ضرور وہاں نماز پڑھیں. میں ابھی گیا تھا اپریل مئی میں لاسٹ ایئر, اب میں نے پڑھی تھی وہاں. وہ جو مصلی کی نماز ہے نا, ایکسٹراڈینری دوستو. آپ بلیو کریں میری بات پہ, میں ممبر سے بول رہا ہوں, ممبر سے 5 دن آپ کے اٹلانٹا میں ہوں ٹل فرائیڈے, ہیوسٹن ٹیکسس میں. میں نام لے رہا فضل علی سجن لال, میں نام لے رہا, بہت پرانے ہیوسٹن کے خوجے بھائی ہیں فضل علی سے کراچی کے. ان کا بیٹا آج سے 10 سال پہلے, میں ہیوسٹن سنس لاسٹ 14 ایئرس سے جا رہا ہوں, پہلے محرم میں نے 3 محرم بھی پڑھے. تو ان کا ینگ بوائے بالکل 23-24 سال کا یا 20-21 سال کا اس زمانے میں, اب تو وہ ماشاء اللہ شادی شدہ اس کی اولاد ہو. یہ سب کے لیے بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, سنیں آپ. 20-21 سال 24 سال کا بچہ تھا, جوان بچہ, برین میں ٹیومر ہو گیا, ٹیومر. میں گیا ہوا تھا 7-8 سال پہلے یا 10 سال پرانی بات. تو جو مسجد سہلا کا عمل ہے, آپ یقین کریں اگر وہ عمل آپ جعفریہ میں کریں, اپنے گھر میں کریں, اور کہیں بھی کرو, ایکسٹراڈنری. آپ یقین کریں, میں نے نام لیا فضل علی سجل لال کراچی کے, ہیوسٹن غدیر امام بارگاہ بہت ریگولر آتے ہیں. 2 بیٹے ان کے, ایک بیٹی پتہ نہیں اٹلانٹا میں یا کہیں نیو یارک میں کہیں. برین ٹیومر, بڑا پریشان. برین ٹیومر مینس کنفرم برین ٹیومر. ڈاکٹر سے پھر امریکہ میں یہ عمل کیا, یقین کریں. جب میں گیا تھا میں ان کو عمل بتایا, زمانے کے امام کا عمل ہے, میرا کچھ نہیں, میں تو ایک میسنجر ہوں لے کے آپ کو بتا رہا ہوں, میرے لیے کچھ امام کا عمل. عمل کیا 14 ڈیز کے بعد سکین ہوا, یہ ہوا, پورے سکینز کنفرم کر رہے ہیں کہ ٹیومر ہے. لاسٹ سکین ہوا عمل کے بعد, جب رپورٹس گئے مین ڈاکٹر کے پاس, نیورو سرجن کے پاس, اس نے پرانی سکین رپورٹ دیکھی, یہ سکین رپورٹ دیکھ کے بولتا ہے دیر از سمتھنگ رانگ, یہ رپورٹ میں تو کنفرم ہے, یہ رپورٹ میں تو کچھ نہیں. وہ کہتا ہے کہ کیا پیشنٹ بدل گیا؟ انہوں نے کہا پیشنٹ نہیں بدلا, ڈاکٹر بدل گیا. ڈاکٹر بدل گیا, امام چاہے ریس کر دیا. آج وہ لڑکا شادی ہوئی, بچے ہوئے, آج فیملی ہیپی, میرڈ لائف ہے. مسجد سہلا کا عمل آپ امیگریشن کے لیے کریں, بزنس کو گرو کرنے کریں, سٹریس کو دور کرنے کریں, پیس کے لیے کریں, کوئی آپ کی وش ہو. سب سے بڑی طاقت اللہ کے بعد آج کون ہے؟ ہمارا امام ہے سب سے بڑی طاقت. اللہ کے بعد سب سے بڑا پاور جو ہے, جو آپ کی زندگی, آپ کی ڈیسٹینی کو ایک لمحے میں بدل سکتا, وہ ہمارا امام ہے. لیکن کنڈیشن ہے کہ امام وہ عمل کرو اور جا کر برگر کنگ کھاؤ. میں آگے ڈیری کوئین نہیں کہتا, میں برگر کنگ کہہ رہا, کھاؤ آپ, پھر اثر نہیں ہوگا. عمل کرو, باہر نکلو, گاڑی میں میوزک سنو, اثر نہیں ہوگا. عمل کرو اور اپنی وائف سے کہو یار ماڈرن بنو, حجاب اتارو. آپ کا پرابلم ہے بابا, آپ کا پرابلم ہے. اپنی فیملی کو بی بی فاطمہ کی کنیزیں بناؤ. حجاب لازم ہے, حجاب مست ہے. بے پردہ عورت
कभी भी जमाने के इमाम की तरफ नहीं जा सकती, वो तो उनका करम है। उसके बावजूद आपको हर नेमत दे रहा है, हर ब्लेसिंग आ रही है आपके पास, लेकिन इमाम से इफ यू वॉन्ट टू रियली गेट क्लोज टू योर इमाम, सबसे पहले अपने सर पे इसका। और आखिरी एक बात बोलूं, हिजाब नहीं होगा। उस वक्त को याद करो, उस लम्हे को याद करो कि मेरे मौला का जुमला है, आबिद बिलग्रामी का जुमला नहीं है। मौला अली कहते हैं कि उस लम्हे को, उस टाइम को, उस सेकंड को याद करो, देन जब तुम ऑल अलोन उस ग्रेव में लेटोगे और जमीन के छोटे छोटे इंसेक्ट्स, छोटे छोटे कीड़े तुम्हारे नाक से दाखिल होके आंखों से बाहर आ जाएंगे। याद रखो, बेहिजाब औरत, बेहिजाब अय्याम अजाम। आई जस्ट वॉन्ट टू गिव क्लियर मैसेज, इसलिए कि आई एम सो हैप्पी कि लास्ट ईयर मेरी मजलिसों के बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो मुझे यही आपके इमाम बारगाह में बताया गया कि 60% हमारी मां बहनों ने सर पे चादर डाली। अल्लाह उनकी हर दुआ को कबूल करे, उनकी डेस्टिनी को बदले, उनकी लाइफ, मैरिड लाइफ अगर किसी लड़की की नहीं हुई है उसके लिए बेहतरीन जिंदगी हो। लेकिन दोस्तों, मेरी बहनों से मैं कह रहा, प्लीज प्लीज, अगर सही खुश करना चाहते, आपको मालूम इस साल बॉम्बे में यूट्यूब पे यह मजलिस है गुलिस्तान की, आप यकीन करें, एक लड़की, मैं अपनी टॉपिक पे ही हूं, एक लड़की का फोन आया, उसने टेक्स्ट मैसेज किया अय्याम अज़ा के पहले अशरे में, कहा कि मौलाना मेरी सगाई हो गई है, मेरी रस्म हो गई, इंगेजमेंट हो गई, मेरा जो वुड बी वो बहुत पैसे वाला दौलतमंद है और मैं हिजाब करती हूं। उसने मुझसे कहा कि मैं, हम जो मुहर्रम करते हैं वो 12 दिन का होता है, मैं बिजनेसमैन हूं, मेरी मैं पार्टीज में जाता हूं, यू हैव टू कम विद मी। इसने कहा मैं 2 महीने 8 दिन हमारा आजादारी है, 2 months 8 days, उसके बाद मैं पार्टीज में आऊंगी, बट आई कम इन हिजाब। ही सेड नो, तुम बॉम्बे में इतने बड़े आदमी की बीवी बन रही हो, इतना पैसा, इतना बिजनेस, और तुम मेरे साथ चलना, इसलिए कि दूसरे जो मेरे बिजनेस पार्टनर्स हैं वो भी जब आते हैं तो अपनी वाइफ्स के साथ आते हैं, विदाउट हिजाब आते, हाउ कैन आई टेक यू। इसने कहा सुनो, मैं तुम्हारे बिजनेसमैन को इंप्रेस करने के लिए मैं मादर हुसैन को नाराज नहीं कर सकती। दोस्तों, बहुत बड़ी बात है, बोलना आसान है, सुनना आसान है, बोलना मुश्किल है। उसने अपनी सगाई को, इंगेजमेंट को तोड़ दिया। शी सेंट मी द मैसेज के मौलाना मैंने इतना बड़ा स्टेप लिया। मैंने कहा जिसके ऊपर तुमने लिया वो मादर हुसैन तुम्हारी जमीन है। आप यकीन करें, उससे ज्यादा क्वालिफाइड लड़का, उससे ज्यादा दौलतमंद लड़का 3 महीने के अंदर उसकी शादी हुई और शीज, ये लास्ट ईयर का किस्सा है, हैप्पी लाइफ, हैप्पी लाइफ। तो आपको सबसे बड़ी चीज, यू हैव टू ट्रस्ट योर इमाम। इस्लाम में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, इफ एंड बट नहीं है, कुरान में है कि पर्दा करो, औरत हिजाब करे। और एक चीज याद रखे, मेरी एक हिजाब से आपकी जिंदगी बदलेगी, आपकी इज्जत होगी, लाइफ हैप्पी होगी, इंसान हर चीज से बच जाएगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले, अजीब बात है कि हिजाब आया तो आपके पास से सलवात इतनी आहिस्ता क्यों आई? हमारी खवातीन हिजाब करें और अल्लाह उनके हिजाब को कबूल करने के लिए बावाज़े बलंद सलवात। समझ रहे? तो मस्जिद सहला का जो अमल है एक्स्ट्राऑर्डिनरी, मशहूर अमल है, हो सकता आप करते होंगे। मैं मिंबर से कह रहा, ट्राई 40 days, 40 दिन ट्राई करके देखो, उसके बाद आप मुझे दुआ देंगे, दुआ देंगे। ऐसा ही हम नमाज 2 रक 5 या 6 मिनट या 10 मिनट का अमल है, कोई पर्टिकुलर टाइम पे करो। 2 रकत नमाज है हाजत की इमाम जमाना से, और जब आप अलहम का सूरा पढ़ेंगे तो इया का नाप दो वैया का नस्तेन 100 टाइम्स पढ़ें।
तस्बीह हाथ में लेके, उसके बाद दुआए फरज पढ़ें, पढ़ के आप दुआ करें। ये वो अमल है कि एवरी ट्यूसडे नाइट मस्जिद सहला में होता है, आज भी मस्जिद जमकरान में ये अमल होता है, ईरान में ये अमल बड़ा मशहूर है। आप कभी ज्यारतों में जाएंगे तो देखेंगे लोग तस्बीह लेके ये अमल कर रहे हैं। आप किसी चीज के लिए भी ये अमल जरूर करो। मैं इसकी डिटेल में कई वाकया जहन में, लेकिन मेरे टॉपिक में नहीं है। तो मस्जिद सहला का फाउंडेशन बनाया इदरीस नबी ने। आपको इबादत का बड़ा शौक था, यह भी एक अजीब दुआ आप देखें। आप इदरीस ने अल्लाह से कहा, परवरदिगार मैं तेरी इबादत करना चाहता हूं कसरत से, तो और तू मेरे सामने पर्दे से हटा दे, मेरे सामने से मैं देखना चाहता हूं तेरी दूसरी मखलूक इबादत कैसे करती। इदरीस के सामने से पर्दे हटे, अब जो इदरीस ने देखा, जितने जानवर हैं, एनिमल्स हैं, जितने ये बर्ड्स हैं, उनकी तस्बीह को देखा। आपने कभी गौर किया नमाज फजर के वक्त जितने बर्ड्स हैं, कब? जब सितारा आसमान पे आता है, बिल्कुल फजर का वक्त क्लोज होता, जो रात भर का सोया हुआ जानवर वो उड़ जाता, इंसान नहीं उड़ता। हमको तो सोना हमारा फेवरेट फ्रेंड फौरन पहुंच जाता, उसके बाद पैरों को दबा के कहता है या वेरी टायर्ड ना, सो जा, कल पढ़ना है, थका हुआ ना बाबा, सो जा, पैर दबाता और इतना अच्छा पैर दबा के सर को यूं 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 करता करके बोलता यार सो जाओ यार, कल पढ़ लेना, अभी तो बहुत टाइम है, 5 मिनट के बाद उठना। अब वो 5 मिनट नेवर कम्स। फिर कब हंसता कब वो? जब सूरज की किरण निकलती, हमको ऐसा पैट करके बोलता है थैंक यू मैन, चला जाता। समझ रहे आप? तो प्लीज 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 जानवरों से सीखो, हम अशफुल मखलूकात हैं। जो आज हमको प्रॉब्लम्स है ना, रिस्क का प्रॉब्लम है ना, जो रिस्क का प्रॉब्लम है ना, बिलीव मी, ये फिर मेरे जुमले नहीं है, वो शख्स जिम्मेदारी से कह रहा, वो आदमी जो नमाज फजर पढ़ता है वो रोटी के पीछे नहीं चलेगा, रोटी उसके पीछे चलेगी। डोंट मिस योर फजर प्रेयर, कितना भी हो। और एक चीज याद रखो, यूथ से बात कर रहा हूं, अटलांटा के यूथ से, यूथ यंग लोग, वो यंग लोग नमाज पढ़े तो उसका अजर ज्यादा है, जवानी की नमाज की मजा ही कुछ और है। बेचारा बूढ़ा तो कुछ है ही नहीं चांस करने का, अल्लाह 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 करना ही है उसको। विद ड्यू रेस्पेक्ट टू ऑल माई ओल्ड फ्रेंड्स, समझ रहे आप? तो इदरीस उस मस्जिद में नमाज पढ़ी, मस्जिद को बनाया, दुआ की परवरदिगार मुझे तेरी इबादत बता, लोग इबादत कैसे, यकीन करें पर्दे हटे सामने से। जब पर्दे हटे, हिजाबात हटे, तो इदरीस ने एक एक परिंदे की तस्बीह सुनी। आपको मालूम जो तस्बीह कर रहे थे, कोई सुब्बुहुन खुद्दुसुन कर रहा था, कोई या सत्तारो कर रहा था, कोई या जुल जलाले वल इकराम कर रहा था, कोई खाली अपनी वो कर रहा था कि या अफो या अफो या अफो। आपको पता है ये सबसे ज्यादा मुश्किल है बोलना या अफो। क्या चीज है अफो के मतलब? आई एम सॉरी। दुनिया को हम सॉरी बोल सकते, अल्लाह को बोलना नहीं आता। शैतान हमारी जबान को मोटा कर देता, इसलिए कि माफी मांग लेगा तो गुनाह माफ हो जाएगा, कभी बोलने नहीं देगा। इसीलिए कहा एवरी डे व्हेन यू से नमाज असर, ना नमाज असर खत्म होने के बाद जस्ट से 70 टाइम्स, जस्ट से 70, भी हमारे बताए नबियों की बताई हुई चीज है, 70 टाइम्स। इदरीस का ये तरीका था कि 70 मरतबा के बैठ के कहते थे या अफो या अफो या अफो। अगर आप इंग्लिश में बोलना चाहते हैं हम सॉरी, या अपनी गुजराती जबान में बोलना चाहते हैं सॉरी, यू कैन से, नो प्रॉब्लम। कोई लैंग्वेज में बोलो, उर्दू में बोलो, गुजराती में बोलो, इंग्लिश में बोलो, मराठी में बोलो, जो लैंग्वेज आती है आप उसको बोलो। आपको मालूम है, एक थोड़ी सी एक बात रोक के बोलूं, शायद मैंने बताया नहीं, बताया नहीं मालूम, अभी मैं गुजरात गया हुआ था सवाल में, पूरा गुजरात की ट्रिप कर रहा था, पालीताना, राजुला, मव्वा, भावनगर, अहमदाबाद, सूरत, भूज, तो ये सब जगह पे था। तो एक जगह, जगह का नाम नहीं बोलता, एक जगह लोगों ने आगे कहा मौलाना ये साहब जो है ना गुजराती में दुआ पढ़ते हैं नमाज के बाद, जैसा भी नमाज के बाद दुआ भी, सेम दुआ का ट्रांसलेशन गुजराती में पढ़ते, फिर सेम दुआ अरबी में पढ़ते, दो जबानों में एक ही दुआ पढ़ते पूरे दुआएं। इनको बोलिए या गुजराती में पढ़ो या अरबी में पढ़ो। तो मैंने कहा यार तुम्हारा पर्सनल मस्जिद का मामला, हर मामला मैं सॉल्व करूं? तो कहा कि मौलाना आप इनको बताएं कि क्यों दो, एक ही दुआ दो दो दफा क्यों पढ़ो। मैंने पूछा यार तुम एक दुआ दो दफा क्यों पढ़ते हो? उसने कहा मौलाना मैं इसीलिए पढ़ता हूं
कि अगर हमारा अल्लाह गुजराती नहीं जाने तो अरबी तो जानेगा। या अरबी नहीं जाने तो कम से कम गुजराती तो आती होगी उसको। आप देखें हमारी फिक्र, देखें यार फिक्र, देखें हमारी सोच, देखें। ये तो तुम्हारा बिलीव है अल्लाह पे कि अल्लाह जो क्रिएटर है उसके बारे में तुम्हारी ये फिक्र, ये नहीं तो ये नहीं, ऑप्शन तुम अल्लाह को दे रहे हो। तो ये तो हमारी सोच। तो हालत ये, या अफो प्लीज दोस्तों मेरी, आप मुझे दुआ देंगे। मासूम कहते जो शख्स नमाज असर पे 70 टाइम्स, कितनी देर होगी, 5 मिनट नहीं होंगे, 2 मिनट एवरी डे, ये याद रखो 70 टाइम्स या अस्तफार पढ़ना 70 मरतबा। आपको पता है उससे क्या फायदा? 600 गुना आपके दिन भर के माफ होंगे। आप कहेंगे मौलाना 600 गुना मैंने पूरी जिंदगी में अटलांटा में नहीं किए, इतने गुना तो समझे, मैंने बड़ा जुमला कह दिया। आपके हमारी थिंकिंग ये है कि हम तो गुनाहगार है ही नहीं, गुनाहगार तो सामने वाला है, मैं तो बड़ा पायस हूं। कभी ये मत बोलो कि मैं गुनाहगार नहीं हूं, सामने वाला। दूसरों को देखने से पहले अपने आप को चेक करो, ये सिर्फ आप नहीं वो लोग भी वैसे हैं। तो समझे, तो 70 मरतबा पढ़ो, 70 टाइम्स या आप, इंशाल्लाह देखो आपका दिन कैसे गुजरता। बहरहाल बाद में बात निकल रही है। तो इदरीस नबी ने तस्वीर देखी, कोई अफो कह रहा, कोई सत्तार हो गया जुल जलाले वाले कराम, कोई रहमान हो कह रहा, कोई रहमान, उनकी इबादत को देख के इदरीस में इबादत का शौक और बढ़ेगा। कसरत, प्लीज गौर से सुने, कसरत से इबादत की इदरीस ने, इतनी इबादत की, इतनी इबादत की कि अल्लाह ने मलाइका को भेजा, गौर से सुने, एंजल्स को भेजा जमीन पे और जाके कहा देखो मेरा बंदा इदरीस कितनी इबादत करता है। मलाइका आके देखने लगे, अरे कहने लगे क्या इबादत, इतनी इबादत। एक दिन नबी इदरीस इबादत करके पलट रहे थे, देखा वहां पे एक, प्लीज गौर से सुन, एक मलक एंजल जिसके बालों पर अल्लाह ने खींच लिया था, पड़ा हुआ था एक जजीरे में। इदरीस आगे नहीं बढ़े, रुक गए। ये भी एक मैसेज है, अटलांटा में अगर कोई परेशान है ना और तुम्हारे पास स्टेटस है ना, तो हर चीज पैसा नहीं है, कम से कम उसके पीठ पे हाथ रख के पूछ लो कैसे हो, हाउ आर यू। मस्जिद में जो आके अभी सवाल हो रहे थे ना, मस्जिद में नमाज, ये मस्जिद में जो आके आप नमाज पढ़ते हैं ना, मगरिब की आपने यहाँ 3 रकत ही पढ़ी ना, ईशा की 4 रकत ही पढ़ी। ये अगर आपको घर में पढ़ना रहता तो क्या करते थे आप? वही 3 रकत 4 रकत, नमाज बदली नहीं मस्जिद में। क्यों फोर्स है? अभी सवाल हुआ था क्वेश्चन आंसर में, क्यों इतना फोर्स किया गया कि नमाज मस्जिद में जाके पढ़ो? सेम नमाज है, घर मस्जिद के बाजू है, मैं घर में पढ़ता हूं, क्या फर्क पड़ता? क्या मैं नमाज मस्जिद में अलग पढ़ रहा? नहीं, मस्जिद में नमाज इसलिए पढ़ो, मस्जिद का मकसद यह कि मस्जिद में आओ तो सर झुका के मत आओ, सर झुका के मुसल्ले पे आए नमाज पढ़े, सर झुका के मुसल्ले से घर निकल के चले गए, ये नमाज नहीं होती। मैं अपने एक एक जुमले का जिम्मेदार, गौर से सुने, मस्जिद का यह मतलब नहीं है कि आप लाके गाड़ी वहां पार्क करो, सीधा सर झुका के आओ, मौलाना के पीछे नमाज पढ़ो और खामोशी से किसी से बगैर बात करे, इसलिए कि बड़े आदमी है, बिजी है, सर झुका के चले जाओ। ना, मस्जिद का मकसद यह है, बुलाया इसलिए गया वही सेम नमाज पढ़ाने के लिए कि मस्जिद में आओ तो एक मोमिन दूसरे मोमिन को देखे, एक मोमिन दूसरे मोमिन को देखकर पूछे बाबा तुम कैसे हो, कोई प्रॉब्लम है, क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं। इसीलिए अभी मैंने यहां देखा कि नमाज के बाद सब लोग आगे बढ़ बढ़ के हाथ मिला रहे। क्यों मिला रहे हाथ भाई? बाहर मिला के आए थे ना, अंदर क्यों मिला रहे हो? आगे भी पलट रहे हो, पीछे भी पलट रहे हो, हाथ बड़े मिला रहे हो, और हाथ भी कैसे मिला रहे हो? मैंने बस लोगों को देखा हाथ यूं मिलाते, और ये क्या है बाबा, यूं हाथ क्या मिला रहे हो? गलत तरीका है, पूरा मिलाओ, उसको कंफर्म करो कि ही इज योर फ्रेंड। ये क्या है? बच्चों को बताओ यूं 4 उंगली दे रहे हो? नो, दिस इज नॉट द वे। हाथ पूरा मिलाओ, उसको कंफर्म करो कि तुम उसके वेलविशर हो। तो आप जो हाथ मिला रहे हैं क्यों? आप कह सकते हैं अरे मैंने तो बाहर इससे मिलाया, हो सकता बाहर 4 उंगली मिलाई हो, यहां क्यों मिलवा रहे हो? कबूलियत है नमाज, गुनाहों की माफी, इसीलिए हुक्म है
واجب نہیں ہے, حکم اسی لیے ہے کہ باہر تم اپنے سٹیٹس کو دیکھ کر کسی غریب سے نہیں ملایا ہوگا, اب تو بازو غریب فقیر بیٹھا ہوا ہے, اب تو ملانا ہی ہے, اس لیے کہ اللہ کی بارگاہ میں جب آئے ہو نا تو غریب امیر کچھ نہیں, سب برابر, جو تخوہ ہوگا وہ قریب ہے. صلوات پڑھے محمد والے ہوں. ایک اور پڑھ لیں بابا سے بولیں, ضروری ہے دوستو ہاتھ مکمل ملا. اتنی اس نبی نے دیکھا کہ اتنی عبادت, تو ایک ملک پڑا ہوا تھا وہاں پہ, بال اور پر چلے گئے, غور سے سنیں پلیز, بال اور پر چلے گئے, ادریس آگے نہیں بڑھے, رک گئے, غور سے دیکھا, رک کے پوچھا کیا ہوا یار, ہاں بھائی, تو کہا میرے اللہ مجھ سے بال اور پر کو کھینچ لیا, ناراض, جرم نہیں ہوا, گناہ نہیں ہوا, معصوم ملک ہے, تر کیا اولا ہے. تو ادریس نے کہا کین آئی ہیلپ یو, تو اس نے کہا پلیز آپ دعا کریں, آپ نبی ہیں میرے لیے. ادریس نے ہاتھوں کو اٹھایا, اٹھا کے کہا پروردگار اس کو بال اور پر دے دے پلیز. اوپر سے آواز آئی, نو پرابلم ادریس, تم نے کہا میں دے رہا ہوں تم کو, فوراً بالوں پر مل گئے. اس کے بعد اس ملک نے پوچھا ادریس کو کہ نبی خدا آپ کی وجہ سے مجھے بالوں پر ملے, اب آپ کو میں آپ کی کوئی خواہش ہے کہ میں آپ کی پوری کروں, سمجھے, پلیز غور سے سنیں. ادریس سے اس ملک نے کہا بیکاز آف یو آئی گاٹ اٹ, بالوں پر پورے, کیا میں آپ کی کوئی ہیلپ کروں؟ ادریس نے کہا یس آئی نیڈ یور ہیلپ, کہ مجھے اپنے پروں پہ بٹھا, ونگس پہ بٹھا, اور بٹھا کر مجھے آسمانوں پہ لے کے چل, اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہاں عبادت کیسی ہوتی ہے اللہ کی. آپ نے ایک بات غور کی, یہ فرق ہے نبوت میں اور امامت میں, نہیں سمجھے, یہ فرق ہے نبوت اور امامت میں. نبی نے کسی کی مدد کر کے فوراً پوچھ لیا تو بھی میری مدد کر, یہ فرق امامت میں ہے کہ زندگی فطرس کو دی تو آزاد ایسے کیا کہ اوپر جا کے کہنے لگا میں حسین کا آزاد کر رہا ہوں. یہ فرق ہے نبوت اور امامت میں. فخر ہے حسین, وہ حسین فخر ہے, حسین نے نہیں کہا فطرس کو تو میری ہیلپ کر, ارے جس کے صدقے میں کائنات بنے وہ کیا مانگے گا, عالمین جس کے صدقے میں. فطرس سے اس نے کہا, ادریس سے ملک نے کہا میں کیا ہیلپ کروں, تو کہا مجھے اپنے پر پہ بٹھا اوپر لے کے چل. اس نے کہا کوئی بات نہیں, پروں پہ نبی بیٹھ گئے, بیٹھ کے اوپر جانے لگے. غور سے سنیں, بعض وقت دعا جو ہے نا کتنی بھاری پڑتی ہے دیکھیں آپ, اس لیے دعا مانگنے سے پہلے سوچ کے مانگو. اب سنو کیا ہوتا ہے معلوم ہوگا, دعا مانگنے سے پہلے پلیز سوچو, ورنہ بعض وقت ایسی ہوتی ہے کہ گلے میں پڑ جاتی ہے, سمجھے. اب سنیں آپ, ادریس جو ہے پر ملک کے ونگس پہ بیٹھے, وہ لے کے پرواز کرنے لگا, فلائی کرنے لگا, کرتے کرتے پہلے آسمان, دوسرے آسمان, تیسرے آسمان, چوتھے آسمان پہ پہنچتے کہ سامنے ملک الموت. ملک الموت نے کہا ویئر آر یو گوئنگ بابا, اہم ہی ہے نا. ادریس نے دیکھا ملک الموت کو, کہا وہ تو کیسے آ گیا, کہا میں تو یہیں رہتا ہوں, آپ کہاں جا رہے ہیں, اب آپ یہیں ٹھہرے. جیسی میں یہ اپنے الفاظ میں کہہ رہا, ایسا نہیں کہا, ملک الموت نے ادریس کو دیکھ کے کہا, مسکرایا, اسمائل دیا, دیکھ کے حیرت میں پڑ گیا, مطلب ایک دم حیرت میں تھا. ادریس نے پوچھا کہ تو حیرت میں کیوں ہے, اب سنے جواب, اللہ کیسا مصبول اللہ. ملک الموت سے ادریس نے پوچھا تو حیرت کیوں کر رہا ہے اتنا حیرت, تو ملک الموت نے کہا ابھی مجھے خدا نے کہا کہ ملک الموت ادریس کی روح تو چوتھے آسمان پہ لینا, تو میں اس حیرت میں تھا کہ ابھی آپ زمین پر ہیں اور اللہ مجھے حکم دے رہا ہے آسمان پر, کیا اسباب کو اللہ بھی بناتا ہے. کہ حیرت اس بات کی ہے کہ کتنی جلدی اللہ نے اسباب کو پیدا کر کے اوپر لا لیا. ادریس نے کہا میں نے کیوں مانگی یہ دعا, میں کہہ رہا ہوں ادریس نے نہیں کہا اسے, اللہ نے ادری ملک الموت نے کہا اب آپ نہیں جا سکتے نیچے, اب آ گئے نا اوپر, تھینک یو ویری مچ, میرا کام آسان کر دیا آپ نے. خوبصورت طریقے سے ادریس کی روح لے لی, اس نے روح لے لی ادریس, تھینک یو ویری مچ ہو گیا وہاں پہ. اس کے بعد پھر اللہ نے ادریس کو زندگی دی. دو روایتیں, ایک روایت یہ ہے
कि आप जन्नतों में रहते हैं, एक रिवायत यह है कि चौथे आसमान, चौथे आसमान और जन्नत के दरमियान में इदरीस अपनी लाइफ अब गुजार रहे हैं सिंस लास्ट 20-25 ईयर्स। ये पहला नबी है जो जिंदा है आज तक, ऊपर है। अब मैं एक अच्छी खूबसूरत बात करता हूं आपके लिए, इदरीस जन्नत में है, जन्नत जन्नत है, जन्नत की खूबसूरती उसकी ब्यूटी से तो कोई इनकार नहीं कर सकता, हमारी पूरी ख्वाहिश जन्नत में जाने की। लेकिन दोस्तों इदरीस आज जन्नत में है, उसके बाद भी उसकी ख्वाहिश है, और उसके बाद जन्नत को छोड़ के कोई जमीन पे आना चाहेगा? कोई नहीं आना चाहेगा। लेकिन इदरीस जब इंशाल्लाह हमारा इमाम जुहूर करेगा, वो जमीन पे आएगा, जिंदगी गुजारेगा जमीन के ऊपर, तो अंदाजा लगाओ कि इमाम के आने के बाद जमीन जन्नत से बेहतर हो जाएगी, इसलिए कि इतने मासूमीन ही जमीन पे आ जाएंगे। तो उस दौर और उस वक्त का इंतजार करो, अपने आप को इतना तैयार करो कि जब तुम वहां पहुंचो, वो दिन आए इमाम का, तो हम इमाम की खिदमत करें वैसे जैसे इमाम हमसे चाहता है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। एक और सलावत पढ़ लीजिए बाबा से बोलो। इदरीस नबी की जिंदगी खत्म होने के बाद जो सबसे बड़ा नबी आया वो नबी नूह है। नूह नबी के हालात कल से शुरू करूंगा इंशाअल्लाह। नूह की एक छोटी सी बात बताता हूं। नूह का नाम नूह नहीं है, एक्चुअल नेम इनका नूह नहीं है, अब्दुल गफूर। और नूह की एज एक बात बताता हूं, नूह की एज कितनी थी पता है? 3 रिवायतें, 1000 साल की भी है, 1200-1500 साल की भी, बस अहले सुन्नत के उलमा ने 3000 साल लिखी, 3000 ईयर्स जमीन पर जिंदा रहे, 1,24,000 अंबिया में सबसे लंबी जिंदगी नूह की है। और ये वो पहला नबी है जिसकी दुआ कबूल हुई तो आसमान से अजाब आया। कल मैं इनके पूरी डिटेल बताऊंगा, वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। नूह नबी का जब 3000 साल के बाद, 3000 ईयर्स के बाद इनका लास्ट स्टेज आया, बस आखिरी बात, मलकुल मौत इनके पास आया। मलकुल मौत ने कहा, नूह ने पूछा क्यों आयो? तो कहा मैं आपको लेने आया हूं। तो कहा मुझे वापस जाना है? तो कहा चलिए बहुत दिन रह गए दुनिया में। नूह ने कहा यार फाइन, मैं कुछ बोल तो नहीं सकता। तो मलकुल मौत ने कहा मैं आपकी रूह लेने से पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं। नूह ने पूछा क्या सवाल है? तो कहा मैं आई वॉन्ट टू नो कि सबसे ज्यादा एज आपको मिली 3000 ईयर्स, आप ये 3000 साल इस जमीन पे गुजारे कैसा? कभी अटलांटा में, कभी शिकागो में, कभी इंडिया में, कैसे गुजारे आप? तो नबी नूह मुस्कुराए, धूप में खड़े हुए थे, साये में आ गए, कहा कभी धूप थी कभी साया था, पूरी जिंदगी गुजर गई। दोस्तों ये हमारे लिए बड़ा मैसेज है कि अपनी जिंदगी पे, अपनी लाइफ पे फख्र मत करो, कभी भी खत्म हो सकती, बस मौला आपको खुश रखे। कल नूह नबी के हालात आएंगे। कल की मजलिस भी शाम में 7 बजे है, ठीक 8 बजे कल मजलिस होगी, 8 o'clock शाम, 8 से 9 मैं पढ़ूंगा, उसके बाद आपको 6 course meal से जबरदस्त डिनर है, मेरी तरफ से नहीं है, 6 course meals होगा कल जबरदस्त। जो खाना खाना चाहते हैं वो 9 बजे आए, जो आबिद बिलरामी को सुनना चाहते हैं नबी नूह के वाकयात, वो ठीक 8 बजे आ जाए। खाने के बाद फिर मौलाना असगर महदी साहब आपको खिताब करेंगे कल आफ्टर डिनर, बिफोर डिनर आल, और 8 बजे शार्प। कल डेरी क्वींस बंद है ना भाई, टाइम बिजनेस भी कम है, तो कभी नूह से ये नबियों के हालात सुन के मांग लेना यार, 5 दिन आ जाए मेरे पास, मैं इंशाल्लाह आपको इतना दूंगा ना, एम्प्लॉय को रखें 8 बजे पहुंच जाए रोज, मुझे पूरी इंफॉर्मेशन हो गई डेरी क्वीन की अब तो। लेकिन आज तक डेरी क्वीन की आइसक्रीम नहीं मिली मुझे, जबकि प्रेसिडेंट के पास हूं ठहरा हुआ। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। एक और पढ़े बाबा से बोलन। तो बस दोस्तों मौला आपको खुश रखे, सलामत रखे। आज माशाल्लाह 6 बजे से 9:30 हो रहे, आपका ये वक्त 3.5 घंटे जो गुजरा, एक एक लम्हे का
अजर आपको मादर हुसैन अता करेगी इंशाल्लाह। इबादत में गुजरा, हम खुश नसीब कि यह वक्त बीवी की बारगाह में अगर कबूल हो जाए तो ये हमारे लिए बड़ी खुश नसीबी की बात है। और आपको पता है जब अल्लाह का जिक्र, मासूमीन के जिक्र में टाइम गुजरता है तो आपकी लाइफ के ये 3.5 घंटे काउंट नहीं किए गए। मिसाल के तौर पे आपकी लाइफ 70 ईयर्स की, तो 70 ईयर्स में आपने जितना जिक्र हुसैन किया, जितनी इबादत में गुजारी, ये करम है अल्लाह का, जितनी ज़ियारतों में गुजारी, जितनी हज में गुजारी, उम्रे में गुजारी, अल्लाह के लिए मासूमीन के लिए गुजारी, वो माइनस कर दिया जाता है, आपको और ऐड किया जाता है। ये करम है, करम है परवरदिगार। ज़िंदगी की बरकत हर वजह से, सिले रहम करो ज़िंदगी में बरकत हो जाती, अस्तगफार करो ज़िंदगी में बरकत होती, और सबसे ज़्यादा बरकत उस गरीब के जिक्र में है, उस मज़लूम के जिक्र में। इतना बड़ा मज़लूम है हुसैन कि जब इमाम हुसैन का सर मुबारक यजीद के दरबार में पहुंचा, यजीद ने पहली मर्तबा इमाम हुसैन के सर को देखा तो गौर से देखकर एक जुमला कहा, कहा हुसैन तुम बहुत जल्दी बूढ़े हो गए, हुसैन बहुत जल्दी ओल्ड हो गए, हुसैन तुम्हारे बाल सफ़ेद हो गए। तो उस वक्त शिमिन ने आगे बढ़ के कहा, यजीद जब हुसैन करबला आए थे तो हुसैन का ये हाल नहीं था, आशूरे तक हुसैन का ये हाल नहीं था, लेकिन जब जवान बेटे ने पुकार के कहा बाबा मेरा आखिरी सलाम कबूल कीजिए, हुसैन ज़ईफ़ हो गए, आँखों का रोशनी चले गई, ब्लाइंड ब्लाइंड हो गए, ठोकरें खाते हुए फौज के दरमियान पूछते थे वलदी मैं किधर आऊँ अली अकबर, बाबा किधर आए बेटा, जवान बेटा पुकार रहा था, हुसैन ठोकरें खा रहे थे। और जब अली अकबर की लाश तक पहुंचे तो खुदा किसी बाप को ये बेटे का मंजर ना दिखाए, हुसैन घोड़े से नीचे उतरे नहीं बल्कि अपने आप को घोड़े से जमीन पे गिरा दिया, रुखसारे पे रुखसारा रख के कहा वलदी हुसैन आया है, बेटे का जवाब नहीं मिला, शाने को हिला के कहा अली अकबर तेरा बाबा आया है, जवाब नहीं मिला, गुर्बत हुसैन और बड़ी, अली अकबर के पहलू में लेट गए, हाथों को उठा के कहा परवरदिगार तू गवाह रहना मेरा बाजू बराबर का बेटा है। आपकी आवाजें बुलंद हो गई, अली अकबर का मातम, अली अकबर का मातम, बड़ा मातम है। अजीज हुसैन उठे, अली अकबर के सर को अपने जानू पे रखा, देखा शहजादे ने दोनों हाथ सीने पे रखे, हटाना चाहा, फिर शहजादे ने रख लिया, इसलिए कि अली अकबर जानते हैं कि मेरा बाबा बिल्कुल अकेला है। अजीज हुसैन ने हाथों को हटाया, अब हुसैन का कलेजा फट गया, सीने के जख्म को देखा, आस्तीन को उल्टी, नजफ का रुख किया, सीने से या अली कहकर वर्सी निकाली। अभी हुसैन अली अकबर की लाश पे बैठे हुए थे, सरे मुबारक जानू पे था। ये हमारी नूरानी रिवायत है कि करबला के मैदान से एक जिन प्रवास करता हुआ जा रहा था, उसने जाके साफरे जिन से ये कहा कि तुम यहां क्या बैठे हुए हो, करबला में फातिमा का लाल नरगे में घिर गया। जाफर अपने लश्कर को लेकर करबला पहुंचा, उसने दूर से इमाम हुसैन को सलाम किया, इमाम ने जवाब देकर कहा जाफर करीब आ जा, उसने कहा मौला मुझे रास्ता नहीं मिलता, मलाइका खड़े हुए हैं, अंबिया की अरवा है, औलिया है, हुजूम है करबला के मैदान में। हुसैन ने हुक्म दिया कि जाफर को रास्ता दिया जाए, जाफर करीब आया, बिल्कुल करीब आया, अली अकबर का सर हुसैन के जानू पर है, जाफर जिन ने आके हुसैन को सलाम किया, सलाम करके अली अकबर को गौर से देखने लगा, उसके बाद एक जुमला कहा, कहा मौला ये कितना हसीन है मौला, ये कितना खूबसूरत है मौला, ये कौन है? पहली मर्तबा हुसैन ने कहा जाफर मेरा 18 बरस का लाल है, मेरा जवान बेटा है। अली अकबर को लेकर हुसैन चले, अभी खयाम हुसैनी से कुछ फासला था, हुसैन ने अली अकबर के चेहरे को देखा तो कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अजीजो अब ज़ईफ बाप से जवान की मैयत नहीं उठती, अबा को बिछाया, अली अकबर को लिटाया, हुसैन इतना गरीब गरीब हो गया था, बच्चों को पुकारा, छोटे छोटे बच्चे बाहर आए, हुसैन वा अलिया वा मोहम्मदा कहते हुए जब खैमे में पहुंचे तो ज़ैनब आगे बढ़ गई, अपने आप को अली अकबर पे गिरा दिया, कहा अली अकबर
بیٹا آنا محمد سے زیادہ چاہا. بس میں نے زحمت کو تمام کیا. ایک روایت پڑھ گئی. یہ حسین کی آپ نے تڑپ سنی, اب اس ماں کی تڑپ دیکھے, اسی میں مجلس تمام. دو منٹ. لیکن آج ایسا فرصہ دو کہ تمہارا امام تم کو دعا دے, آج لیلہ تمہیں دعا دے, فاطمہ دعا دے, امام زمانہ کی بارگاہ میں پہنچے. بس ایک روایت, جب یہ قافلہ چلا 11 محرم کو شام میں داخل ہونے سے پہلے, یہی ایام تھے, داخل ہونے سے پہلے ایک ایسی بستی سے گزرا. بس دوستو پرسہ دے کر اٹھو, اس ماں کے دل کی تڑپ دیکھو, اس لیلہ کی تڑپ کو دیکھو جس نے 18 سال علی اکبر کو پالا ہے. بس عزیزو جب یہ قافلہ ایک ایسی بستی سے گزر رہا تھا کہ جہاں کچھ غیر مذہب کی عورتیں کھڑی ہوئی تھیں, ان عورتوں نے جب قافلے کو دیکھا کہ اون پہ بیبیاں ہیں, ایک اون پہ ایک بچی ہے جو اکیلی ہے, ایک بیمار ہے, ان کے اطراف میں سر ہے, ان لوگوں نے حسین کے سر کو دیکھا, قاسم و آنو محمد کا سر کو دیکھا, علی اصغر کو سر کو دیکھا. لیکن جب ان کی نگاہ علی اکبر کے سر پہ پڑی تو ایک عورت سے رہ نہیں گیا, اس نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا, کہا میں دعا کرتی ہوں تم آمین کہو. اس عورت نے ہاتھوں کو اٹھا کے ایک جملہ کہا, کہا پروردگار جب یہ جوان مرا ہو, خدا کرے اس کی ماں دنیا میں زندہ نہ ہو, خدا کرے اس کی ماں دنیا میں زندہ رہو. اس کی آواز لیلہ کے کانوں تک پہنچی. لیلہ نے کہا تو بدعا کیوں کر رہی ہے, تو کہا میں بدعا نہیں کر رہی, میں یہ کہہ رہی جب ہم نہیں دیکھ سکتے تو ماں نے کیسے دیکھا ہوگا. لیلہ نے پہلی مرتبہ کہا ارے میرا 18 برس کا بیٹا تھا, شادی کے ارمان تھے, میرا علی اکبر خون و خاک میں مل گیا. پروردگار میرے شہزادے علی اکبر کے زخمی سینے کا واسطہ, ہمارے ان آنسوؤں کو قبول کر لے. سب مل کے آمین بولیے, اس میں کیا تکلف. پروردگار علی اکبر کی جوانی کا واسطہ ہماری ان مجالس کو قبول فرما لے. شہزادے علی اکبر کی بھوک اور پیاس کا واسطہ جو بے روزگار ہے انہیں روزی دے دے. پروردگار جو بزنس کر رہے ہیں یہاں پر ان کے بزنس میں برکت عطا فرما. شیعہ نے حیدر کرار کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. دنیا بھر میں جہاں جہاں آزاداری ہو رہی ہے, عراق, ایران, لبنان, پاکستان, بحرین, سعودی عربیہ میں, افغانستان میں, پروردگار آزاداری کرنے والوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. دشمنان آزاداری کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دے. شہزادے علی اکبر کا واسطہ ہمارے گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کر دے. پروردگار جو بیمار ہے بے حق بیمار ہے کربلا, شہزادے علی اکبر کا واسطہ جتنے بیمار ہیں بالخصوص نوشاد بھائی, مولانا رفیق نقوی صاحب, ایک جواد صاحب ٹورنٹو میں, دنیا بھر میں جہاں جہاں میرے مولا کے چاہنے والے بیمار ہیں, علی اکبر کی جوانی کا واسطہ ان کو مکمل طور پر صحت کاملہ دے. پروردگار ہم کو کسی کا محتاج نہیں بنانا سوائے تیرے اور محمد اور آل محمد کے. ہمارے تمام مرحومین کو معاف کر دے, ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے, ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ امام ہم سے راضی ہو جائے, ہمارے مجلسوں کو قبول کر. سب مل کے آمین کہیے. پروردگار ہم کو سعادت دے, توفیق دے کہ اس سال ہم زیادہ سے زیادہ اپنے مظلوم کا ذکر کریں. جب بھی اپنے مظلوم امام کا ذکر کریں, اس ذکر کو بیوی کی بارگاہ میں قبولیت تک پہنچا دیں. پروردگار دنیا بھر میں آزاداری کی تو حفاظت فرما. مشتاقان عمرہ و زیارت ہے تو ان کو عمرہ و زیارت نصیب ہو. جن لڑکیوں کے لیے شادی نے بھی ان کے لیے بہترین رشتے کو معین فرما. جو بے اولاد ہے انہیں اولاد نرینہ عطا فرما. زمانے کے امام کو سلامت رکھ, امام کے ظہور میں تاجیل فرما, ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما. ایک سورہ فاتحہ جنہوں نے آج کا تبرک کا انتظام کیا ان کے مرحومین, یہاں کی جو انتظامیہ مینجمنٹ ہے ان کے مرحومین, مومن فیملیز جتنے دنیا سے گزر گئے وہ لوگ اپنے اپنے مرحومین, اور آج اس کی پہلی رات ہے ان کے لیے, کل مومنین مومنات کے لیے سورہ فاتحہ. پھر اعلان کر دوں کہ کل ٹھیک 8 بجے یا مجلس ہوگی انشاءاللہ, جس سے میں خطاب کروں گا. آواز تو کہا ہو, آواز تو کہا
कहाँ हो ऐ मेरे लाल अकबर आवाज तो कहाँ अरे ऐ मेरे लाल अकबर आवाज तो कहाँ हो ऐ मेरे अरे सदके हो तुम पे मादार आवाज दो कहाँ हो अरे यूसुफ जमाल दिलबार आवाज दो कहाँ हो अरे आवाज दो कहाँ हो आवाज दो कहाँ हो अरे नाराज क्यों हुए हो क्या बात हो गई है अरे घर कब चलोगे बेटा अब रात हो गई है अरे देखो लहू किरण में बरसात हो रही है अरे मर जाऊंगी तड़प कर आवाज दो कहाँ हो अरे अठारहवें बरस में लूटी गई जवानी अरे सरदार दो जहां की अब मिट गई निशानी सरदार दो जहां की अब मिट गई निशानी अरे क्यों मांगते नहीं हो मादर से आके पानी अरे कब से लिए हूँ सागर आवाज दो कहाँ हो मेरे लाल अकबर आवाज दो कहाँ हो अरे ऐ मेरे लाल अकबर आवाज दो कहाँ हो अरे जुल्फे हटा के रुख से साने नबी दिखा दो जुल्फे हटा के रुख से साने नबी दिखा दो अरे अकबर अजा का लहजा एक बार फिर सुना दो अकबर अजा का लहजा अरे जर्रे नबी के अपने जलवों से जगमगा दो जर्रे नबी के अपने जलवों से जगमगा दो अरे ढूंढूंगी जिंदगी भर आवाज दो कहाँ हो अरे मेरे लाल अकबर आवाज
क्या तुम समझ रहे हो, जिंदा अभी हसारवार मज़लूम के गले पर फेरा गया है खांजार, मज़लूम के गले पर फेरा गया है खांजार, अरे कोई नहीं है बाकी सब लुट गया बरागार, अरे सर पर नहीं है चादर आवाज दो कहाँ हो, ऐ मेरे लाल आवाज दो कहाँ हो, अरे ठोकर हर एक कदम पर मकतल में खा रही हूँ, अरे आते नहीं हो कब से तुमको बुला रही हूँ, आते नहीं हो कब से तुमको बुला रही हूँ, अरे हो कर वसीर बेटा जिंदा को जा रही हूँ, अरे गेरे है मुझको लश्कर आवाज दो कहाँ हो, ऐ मेरे लाल अकबर आवाज दो कहाँ हो, अरे आवाज दो कहाँ हो, आवाज दो कहाँ हो, हुसैन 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 बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम।